الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نبرى قلوب العارفين بنور معرفته وأثبت فؤاد أنبيائه وأوليائه بقصص الأنبياء والمرسلين وأكمل إيمان المسلمين والمؤمنين بولاية علي أمير المؤمنين عليه السلام. اللهم صل على محمد والصلاة والسلام والتحية والكرام على أفضل الموجودات العبد المؤيد والرسول المسدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد أعني أبا القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى روحه ونفسه وصهره ووسيه سيد الأتقياء والأصفياء مولى الموالي إمام المتقين علي بن أبي طالب. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أوصيائه لا سيما بقية الله في الأرضين روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفدا واللعنة الدائمة على أعدائه أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال علي بن أبي طالب عليه الصلاة والسلام: لقد تقمصها ابن أبي قحافة وإنه لا يعلم أن محل منها محل القطب من الرحى، ينحدر عن السيل ولا يرقى إليه الطير. صلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد. سلسلة مجالس اپنے چوتھے مرحلے میں پہنچ گیا ہے. ماشاءاللہ. اور ہم نے کوشش کی ہے کہ جناب امیر علیہ السلام کی نہج البلاغہ کی خطبہ شقشقیہ کی تشریح آپ کے سامنے پیش کریں. نہج البلاغہ اور عظمت امام کے عنوان سے میں نے پہلے دن جناب امیر کا جو گلہ تھا وہ پیش کیا، خلفاء سے متعلق، بعد میں متعلق کو آگے بڑھایا. کل میں نے جمل الصفین سے متعلق پیش کیا تھا، کچھ سوالات ہیں ان کے جوابات پیش کروں گا. آج میں نے کہا تھا نہروان سے متعلق. اور بہت سے افراد نے، بہت سے دوسرے مکاتب فکر نے کچھ اعتراضات کیے کہ جناب امیر علیہ السلام، میں نے کل جواب دیا تھا کہ بیعت خود ان کی کتابوں سے ثابت ہے کہ مولانا نے بیعت نہیں کی. توجہ ہے میرے ساتھ؟ زحمت کر کے تھوڑا تھوڑا کر آگے تشریف لے آئیں گے. میں نے کل عرض کیا تھا کہ خود صحیح بخاری کے اندر موجود ہے، دوسرے خلیفہ کے اپنے خطبے کا جملہ موجود ہے کہ بہت سے لوگوں نے پہلے خلیفہ کی بیعت نہیں کی، اور منہم علی و زبیر، ان بیعت نہ کرنے والوں میں علی و زبیر، یہ انہوں نے اپنے خطبے میں کہا. اعزائے گرامی، اور بہت سی دلیلیں موجود ہیں بیعت کے حوالے سے. ایسا نہیں ہے کہ صرف جناب امیر نے، بہت سے مدینے کے اندر دو بڑے قبیلے تھے، اوس اور خزرج. خزرج قبیلے کے سردار تھے سعد ابن عبادہ. حضرت سعد ابن عبادہ سردار تھے، پوری زندگی انہوں نے بیعت نہیں کی پہلے خلیفہ کی، پوری زندگی بیعت نہیں کی. جب کسی نے پوچھا کیا بات ہے، بیعت کیوں نہیں کر رہے، کہا مجھے غدیر یاد ہے. پوری زندگی انہوں نے بیعت نہیں کی، ایسا معاملہ نہیں ہے. اور ہم
इत्तेहाद के कायल हैं लेकिन इस बात के कायल नहीं कि अपने अकीदे को छोड़ दें। बात पहुंच रही नहीं इत्तेहाद का माना ये नहीं कि मैं अपना अकीदा बदल लूं। इत्तेहाद का माना ये है कि मेरा अकीदा और है आपका और है लेकिन फिर भी इत्तेहाद हो सकता है। जब यहूदी ईसाई से इत्तेहाद हो सकता है तो फिर जो अल्लाह को मानता हो, रसूल खुदा को मानता हो, काबे को मानता हो, कुरान को मानता हो, इत्तेहाद क्यों नहीं हो सकता। लेकिन ये नहीं है कि हम तवल्ला तबर्रा छोड़ दें। जगह पे है लेकिन अपने अकायद पे समझौता नहीं कर सकते, कॉम्प्रोमाइज नहीं कर सकते। बात पहुंच रही मेरी? सुनना चाहेंगे मैं अगले मरहले में वारिद होना चाहता हूं। बता रही बहुत से अफराद जो है वो पेश करते कि नहीं ये लिखा कि भाई जनाबे अमीर अलैहिस्सलाम को लाया गया वो राजी थे। अगर राजी थे तो जनाबे अमीर वो जो शेर खुदा है और पैगंबर इस्लाम की तमाम जंगों के सिवाय एक जंग की जिसमें उनके भाई थे और आप मदीने में सबकी हिफाजत कर रहे थे ताकि हमला ना करते दुश्मन और आपके भाई जनाबे जाफर तैयार उस जंग के जंगे तबुक के सिपासालार थे। बाकी तमाम जंगों के सरवर कायनात की जनाबे अमीर सिपासालार रहे। वो जो हर जंग के सिपासालार हो 25 साल किसी जंग में हिस्सा नहीं लिया, 25 साल खलीफा के किसी जंग में हिस्सा नहीं लिया, इसका मतलब है राजी नहीं थे। मुझे नहीं बात पहुंचा पा रहा हूं भाई। अगर वो जो शेर खुदा है हर जंग में फातेह और हर जंग के सिपासालार हैं, 25 साल किसी जंग में हिस्सा नहीं लेते खलीफा की तरफ से, इसका मतलब है राजी नहीं थे। तो एक साहब ने जवाब दिया कि नहीं, क्योंकि आइडिया पूरे हो गए थे इसलिए जंग नहीं कर रहे थे। कहने पे बूढ़े हो गए थे इसलिए जंग नहीं करते। तो फिर अपने जमाना खिलाफत के अंदर फिर दोबारा जंगे के शुरू कर दी। ये अपने जमाना खिलाफत में जंगे करके बता रहे बूढ़ा नहीं हुआ, शेर शेर होता है। मैंने कल भी अर्ज किया था ग्रामीण, ये खुद अलामत है कि जनाब अमीर अलैहिस्सलाम किसी भी जंग के अंदर किसी तरफ से हिस्सा नहीं ले रहे हैं कि आप राजी नहीं है। मैं बात को आगे बढ़ाना चाहता हूँ, अगर मेरे साथ रहेंगे। नहजुल बलागा के अंदर इब्तदाए बहुत से सवाल आ, खुद बच्चियों ने भी मसूरात भी सवाल की, मैं इशारे करते हुए आगे बढ़ूंगा, अगर सुनना पसंद सुनना तवज्जो मेरे साथ रखिएगा। तो अब इब्तदाई मराहिल के अंदर है, जनाब अमीर ने बिल्कुल, मैं कह रहा हूँ कि खिलाफत इमामत को ध्यान में रखिएगा, मौला फरमा रहे हैं कि मैं वो हूँ कि जिसकी बुलंदी को कोई भी परिंदा उड़ के पहुंचना भी चाहे तो नहीं पहुंच सकता, कोई परिंदा मेरी बुलंदी तक नहीं पहुंच सकता। इब्तदाए इस्लाम से ये गदीर में सिर्फ ऐलान नहीं हुआ, अव्वले इस्लाम से दावत ज़ुलशीरा से लेके गदीर खुम तक मुसलसल जनाब अमीर की विलायत और इमामत का ऐलान होता रहा। गदीर खुम में इत्माम था, पहला ऐलान नहीं था। दावत ज़ुलशीरा से लेके गदीर खुम तक मुसलसल जनाब अमीर की विलायत का ऐलान हुआ। दावत ज़ुलशीरा से बात नहीं पहुंचा सका, दावत ज़ुलशीरा से सरवर कायनात ने गदीर खुम तक मुसलसल ऐलान किया। सिर्फ गदीर में ऐलान नहीं किया, हर जगह ऐलान किया। दावत ज़ुलशीरा से लेके जहां जहां मौका मिलता रहा पैगंबर ऐलान करते रहे। मैं यहाँ पे दावत ज़ुलशीरा को पेश करने से पहले चंद जुमले पेश करूंगा। अज़ाने गिरामी, हर मौके पे पैगंबर ने ऐलान किया, हर जहां जहां मौका मिलता रहा। सरवर कायनात क्योंकि खत्म नबुव्वत था तो ऐलान जरूरी था कि खत्म नबुव्वत साबिती इब्तदाए इमामत और विलायत से है। मैं इस बात को वादा नहीं कर पा रहा हूँ, खत्म नबुव्वत साबित ही इब्तदाए इमामत से है, दलील ही खत्म नबुव्वत पे इब्तदाए इमामत है। आइए जरा मेरे साथ चलिएगा, 1973 में मनाजरा हुआ कादियानियों के खिलाफ कि इन्हें खत्म नबुव्वत का इनकार है। तो वहां पे मैंने उसे डीजल कहा था, बहुत से नहीं पहुंच पाए थे। फजल रहमान के वालिद मुफ्ती महमूद ने मनाजरा किया और मनाजरा हार गए कादियानियों से खत्म नबुव्वत पे। मुसलमानों के देवबंदियों के उलमा खत्म नबुव्वत पे कादियानियों से मनाजरा हार गए। ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो से प्राइम मिनिस्टर से पूछा कभी क्या बात है, आप लोगों को मनाजरा छेड़ना ही नहीं चाहिए था, बहस करनी नहीं चाहिए थी कि खत्म नबुव्वत अगर आप साबित नहीं कर सकते बहस ना करते। अब कल सुप्रीम कोर्ट के अंदर दोबारा पेशी, हाई कोर्ट में हार चुके हो, क्या मामला है, कल क्या होने वाला है? तो मुफ्ती महमूद ने कहा कि दोबारा कल मैं हार जाऊंगा। जब जानते हो तो फिर क्यों छेड़ा था कि अगर हार जाओगे? कहा भाई वो वही बहस लेके आएगा, मैं फिर जवाब नहीं दे पाऊंगा। कहा कोई ऐसा है जो जवाब दे सके? प्राइम मिनिस्टर ने, सिटिंग प्राइम मिनिस्टर ने सवाल किया, कोई है जो जवाब दे सके, मनाजरा हरा सके? कहा हाँ एक आदमी है जो मनाजरा हरा सकता है, मिर्जा ताहिर को, चौथे खलीफा को, उनके कादियानी के चौथे खलीफा मिर्जा ताहिर को। कहा एक आदमी है जो मनाजरा हरा सकता है। कौन है? कहा नाम है मौलाना मोहम्मद इस्माइल देवबंदी। कहा भाई वही तुम्हारा देवबंदी है, उसे पहले बुला लिया होता। अब ये बंदी नहीं रहा, शिया हो गया। सुनेंगे? तो कहा ठीक
के भी ले आओ का कहां पे, फैसलाबाद में, फैसलाबाद से ले आओ कभी किस तरह से लेके आए, सुबह सुबह के वक्त बहुत आधे रात के बाद का वक्त था, तो कहा हेलीकॉप्टर जाएगा ले आएगा, पहुंचे वहां पे हेलीकॉप्टर उतरा, मौलाना इस्माइल देवबंदी साहब खुद फरमाते हैं कि एक मरतबा लोगों ने पूछना शुरू किया कोई यहाँ मौलाना इस्माइल देवबंदी के नाम से है, कहा उस मकाम पे रहते हैं, पहुंचे रात का वक्त था दरवाजे पे दस्तक, तो अब वो कह लगे मैं बनियान पहन के अहमद बांधे सो रहा था, अचानक दरवाजे में दस्तक हुई, पहुंचा क्या बात है क्या मामला, का सुबह सुप्रीम कोर्ट में पेशी है, आप आके लड़ सकते हैं मनाजरा कर सकते हैं, इतनी जल्दी कैसे पहुंचेंगे, हम हेलीकॉप्टर लेके आए हैं, तो उसमें जगह होगी मेरे बक्से की, किस किस्म का बक्सा है, इसके अंदर मेरी किताबें हैं जो मैंने जवाब के लिए पेश करनी है, सुनेंगे सुनना चाहेंगे, तो का बक्सा किताबों का लेके जाना का तैयारी कीजिए, का फौरन मैंने फौरन कुर्ता सलवार पहना शेरवानी पहनी और अपना कुला रखा और काके चलो चलते हैं फौरन, सुबह पहुंचे जैसे पहुंचे वहां पे दोबारा मनाजरा उन्होंने चार घंटे में हरा दिया, जब बाद में पूछा भाई मुफ्ती महमूद ने शर्त रखी है कोई मीडिया कवरेज नहीं होगी, अखबारों में नहीं छपेगा टीवी पे नहीं जाएगा, कब मामला क्या है क्यों नहीं जाएगा, प्राइम मिनिस्टर ने पूछा भाई अगर ये हराएगा मनाजरा और यानी मौलाना इस्माइल देवबंदी मनाजरा हरा देंगे तो सब मुतवज्जे होंगे शियों की तरफ, हमने ये नहीं करना कि कादियानियों को हराया सबको शिया बना दे, बात अगर पहुंच रही हो तो कहा हमें पूरी कोशिश करनी कि शियों की तरफ लोग मुतवज्जे ना हो, मीडिया कवरेज नहीं होनी चाहिए, बस फैसला सुना दिया गया कि भाई कादियानियों को मनाजरा हरा दिया गया है और मामला खत्म हो गया, आज से वो अकलियत डिक्लेयर कर दिया, कहें काफिर पाकिस्तान के अंदर अपने आप को मुसलमान नहीं लिख सकते, हज पे नहीं जा सकते, सारा फैसला हो गया। मौलाना इस्माइल देवबंदी से शियों ने पूछा आपने कैसे खत्म नबूवत साबित की, कहा मैंने गदीर से, ختم نبوت ثابت کی مولانا اب تک تم سنتے آ رہے تھے غدیر خم سے ولایت علی ثابت ہوتی ہے علی کی امامت ثابت ہوتی ہے آپ کو ختم نبوت ثابت کر رہے ہیں کب ختم نبوت ہے تبھی تو ابتدائی امامت ہے ابتدائی امامت سے ختم نبوت ثابت ہے कुछ लोग अभी तक नहीं पहुंचे, मुझे उन तक पहुंचाना ही बात को अगर सुनना चाहेंगे, सारे अंबिया का कलमा एक ही था, पहला जुमला था ला इलाहा इल्लल्लाह, दूसरा जुमला बदलता रहा आदम सफीउल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह नूह नबीउल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह इब्राहिम खलीलुल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह ईसा, भाई सबके कलमात चलते रहे, मैंने दूसरा जुमला जरा पेश कर दिया, जनाब मूसा कलीमुल्लाह सबका चलता रहा, जनाब इस्माइल का ज़बीहुल्लाह सब, लेकिन जनाब खत्म मर्तबा देखा ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह, आप कैसे साबित हो खत्म नबूवत है, खत्म नबूवत साबित है। और अगर बहुत से बच्चे सवाल कर लेंगे भी कुरान में कोई दलील है कि अली वलीउल्लाह, हाँ कुरान के अंदर है, बहुत ही आसान है सबको याद रहेगी, पांच पांच पांच, पांचवा सूरा पचपनवी आयत, सूरा नंबर 5 वर्स नंबर 55, सबकी तवज्जो हो, पता नहीं तवज्जो है या नहीं, तो इसको कहते हैं आयत विलायत, इन्नमा वलीयुकुमुल्लाह, बेशक तुम्हारा वली अल्लाह है, व रसूल उसका रसूल है, والذين امنوا الذين يقيمون الصلاه ويؤتون الزكاه وهم راكعون اللہ نے لفظ ولی استعمال کیا مومنوں میں سے وہ جو نماز قائم کرے حالت رکوع میں زکات دے سارے شیعہ سنی علماء نے لکھا ہے کہ یہ صرف علی ابن ابی طالب کے لیے آیا جائے یہاں تک کہ جار اللہ زمخشری اہل سنت کے بہت بڑے مفسر قرآن ہیں جار اللہ زمخشری زمخشری کا نام یاد رکھیے گا تفسیر کا نام ہے الکشاف جلد نمبر 2 کے اندر لکھنے ہیں کہ آئے صرف علی کے لیے آئی ہے اور جمع کا صیغہ ہے توجہ ہو سارے بندے کی توجہ کہ آئے صرف ایک علی ابن ابی طالب کے صرف ایک کے لیے ہے لیکن جمع کا صیغہ انما ولیکم اللہ ولی ہے اللہ کا رسول یہاں تک تو جمع کا صیغہ نہیں آگے جمع کا صیغہ والذین ایمان پہ نماز قائم کرے اور حالت رکوع میں زکات دے کر جمع کا صیغہ پروردگار ایک علی کے لیے آئے تھے جمع کا صیغہ کیوں ہے تو اہل سنت کے مفسر سب سے بڑے مفسر مانے جاتے ہیں جار اللہ زمخشری ابتدائی زمانے کے بعد میں فخر الدین ارادی جار اللہ زمخشری کہتا ہے اللہ نے آیت کو واضح الفاظ میں کھلا رکھا کسی میں ہمت ہے تو علی جیسا بن کے دکھائے
اللہ نے آیت میں جمع کا صیغہ استعمال کر کے آیت کو قرآن کی آیت کو قیامت تک کے لیے کھلا رکھا. کسی میں ہمت ہے تو آیت میں گنجائش ہے علی جیسا بن کے دکھا دے. تو جب اللہ نے خود کہہ دیا کہ اللہ کا ولی ہے تو یہاں پہ علی ولی اللہ, ہم خود سے کہہ رہے ہیں علی ولی اللہ ہے, اگر آپ چاہتے ہیں تو کسی اور کا نام لگا دیں. ہم کہتے ہیں علی ولی اللہ, اگر آپ کو اتنی ضد ہے آپ کسی اور کا نام لگا دیں. تو جواب یہ دیتے ہیں, کہتے ہیں بھائی ہماری مصیبت یہ ہے کہ علی کا نام تو کلمے میں جج جاتا جچتا ہے, علی ولی اللہ کہے کسی اور کا نام رکھے بھی تو ولی اللہ سے فٹ ہی نہیں ہوتا. یہ اردو بنانے والے افراد نے بہت غور سے اردو کو بنایا, بہت سوچ سمجھ کے اردو کو بنایا. اس کے اندر الفاظ میں جب بھی الٹ بنانا چاہتے ہیں نا تو واو لگا کے الٹ ہو جاتا ہے. روٹی ووٹی کام وام, میں آپ دیکھ لیجیے گا گھر جا کے دیکھ جائیے گا, واو لگانے سے الٹ ہو جاتا ہے. علی کا الٹ بھی بنے تو ولی بنتا ہے. جناب سرور کائنات نے ایک مرتبہ نہیں بارہا اعلان کیا, اور میں آج دلیلیں دینا چاہ رہا ہوں کتنے مقامات پہ کہا. مجھے دعوت ضلع شیروں کو پیش کرنا, مجھے تو آج کہا کہ جتنا مرضی پڑھتے رہے, تو دس تک تو انشاءاللہ چلوں گا, اس کے بعد بھی ہمت تو چلوں گا, تو ایک ایک گھنٹہ میرے ذہن میں. متعدد مقامات پہ سرور کائنات نے اعلان کیا, ابھی دعوت النشر کو بھی پیش کروں گا, ہر جگہ پہ پیغمبر نے اعلان کیا میرا وسیع میرا بھائی ہے. متعدد مرتبہ کا علی منی میں منزلہ تھے ہارون میں موسیٰ, علی کو مجھ سے وہی نسبت ہے جو ہارون کو موسیٰ سے تھی. اللہ انہو لا نبی بعد, بس یہ ہے کہ میرے بعد کوئی نبی نہیں ہے, نبی نہیں ہے, یہ نہیں کہا ولی نہیں ہے. میری بات پہنچ رہی ہے نہیں پہنچ رہی ہے؟ میں ایک اور حدیث کو پیش کر رہا ہوں, حدیث آپ نے سن رکھی ہوگی, مجھے صرف اشارہ کرنا ہے, ایک نیا جملہ پیش کرنا, اور بہت سی حدیث ہمارے ممبر سے بھی آدھی آدھی پڑھی جا رہے ہیں, حدیث کو پورا پڑھنا ضروری ہے. انا مدینۃ العلم وعلی بابہا, میں علم کا شہر ہوں علی اس کا دروازہ. حدیث یہاں رکتی نہیں ہے, حدیث یہاں رکتی نہیں ہے. انا مدینۃ العلم وعلی بابہا فمن اراد العلم فلیأت الباب, میں علم کا شہر ہوں علی اس کا دروازہ, جو علم چاہتا ہے وہ در پہ آئے. سارے بندے کی توجہ, جملہ پیش کر رہا ہوں, پیغمبر نے فرمایا میں علم کا شہر علی اس کا در, جو بھی علم چاہتا ہے وہ در پہ آئے. یا رسول اللہ یہ دوسرے جملے کی ضرورت کیا تھی, جو علم چاہتا ہے وہ در پہ آئے, کیونکہ پیغمبر جانتے ہیں میرے بعد کسی کو دیواریں, کسی کو چھت, کسی کو پرنالا. در بنا دیا گھر, پیغمبر اسلام نے کہا کہ جس جس کو علم چاہیے وہ در پہ آئے, کہ میرے بعد کسی کو دیوارے بنایا جائے, کسی کو چھت, کسی کو پرنالا. توجہ ہو سارے مجمع کے پیسے توجہ, کہا کہ میرے بعد بنا دیا جائے گا. اسی لیے بتا کے جا رہا ہوں کہ چاہے دیوارے بن جائے, چھت بن جائے, پرنالا بن جائے, لیکن علم چاہیے تو در پہ آنا, دیوارے نہ بھاگنا. پیغمبر اسلام نے فرمایا جو بھی علم چاہتا ہے وہ در پہ آئے, فمن اراد العلم فلیأت الباب, جو بھی علم چاہتا ہے وہ در پہ آئے. توجہ ہو. اچھا اب دیکھیں جہاں پہ بھی علی کی دشمنی آتی ہے نا وہاں عقل ماری جاتی ہے. لوگ یہ بھول جاتے ہیں گھروں کی چھت ہوتی ہے شہروں کی نہیں. پتہ نہیں بات پہنچ رہی ہے, گھر کی چھت ہوتی ہے شہر کی چھت نہیں ہوتی. یہ شاید آپ لوگوں نے دیکھ رکھا ہو ایسا کچھ ہے, بعض لوگ تو بالکل ہی خاموش بیٹھے ہیں. کوئی ایسا شہر کبھی آپ نے آج تک دیکھا شہر کی چھت ہو؟ شہر کی چھت نہیں ہوتی ہے, گھروں کی چھت ہوتی ہے شہر کی نہیں. یا
ये नहीं सोचा उन्होंने कि हम कुछ अफराद को इजाफा करना चाह रहे हैं, हम छत ना बनाएं। चलो अच्छा छत भी कह दिया जा, पर नाले में कौन सा फखर की बात है। बच्चों की जबान में, यहाँ की जबान में बता दूं, मिसाल के तौर पे कहा कि गटर, इसमें कौन से फखर की बात है। अगर था भी तो छुपा लेना चाहिए था, पर नाले में कौन से फखर की बात है। लेकिन जहां पे अली की दुश्मनी, बहुत से लोग कोशिश करते हैं कहीं ना कहीं से हदीस में शामिल होगा, हदीस में शामिल होने पे। लेकिन अज़ीज़ाने गिरामी, हदीस खुद बता रही होती है, असली मज़मून और, इजाफा शुदा अफराद और। चलेंगे मेरे साथ, हदीस रसूल इस्लाम को पेश कर रहा हूँ, एक और हदीस को पेश कर रहा हूँ, पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अली मअल हक वल हक मअ अली, ये भी हदीस आती है, अली हक के साथ है, हक अली के साथ है। हदीस पूरी पेश कर रहा हूँ, अलीयुन मअल हक वल हक मअ अली, अल्लाहुम्मा अदरिल हक्का कमा दारा अली। परवरदिगार क्या फरमा रहे पैगंबर साहब, क्या अली हक के साथ, हक अली के साथ, परवरदिगार हक का उधर मोड़ दे, जहां अली मुड़े। हक को उधर मोड़ दे जिधर अली मुड़े। मैं अपने ज़बान में पेश करूं, परवरदिगार हक को इतना अदब से खा दे वो अली की पैरवी करता है। परवरदिगार हक को उधर मोड़ दे जहां पे अली मुड़े। सबसे सच्चे सहाबी हैं अबू ज़र, सहाबा में सबसे सच्चे हैं जनाबे अबू ज़र। तो जनाबे अबू ज़र फरमाते हैं मुझसे हबीबे खुदा ने कहा कि ऐ अबू ज़र, अगर मेरे सारे सहाबा एक वादी में चले जाएं और अली अकेले दूसरी वादी में चले जाएं, तो ऐ अबू ज़र सारे सहाबा को छोड़ के अली के पीछे चले जाइए। क्योंकि अबू ज़र याद रखिएगा हक उधर जाएगा जहां अली जाए। चलेंगे मेरे साथ, जो भी नारा लगाएगा वो नजफ जाएगा। नारा है आप तो जवाब देना वाजिब हो गया, मैंने कहा आप तो जवाब देना वाजिब हो गया था। लेकिन आप जितनी बारीकियां देखते चले जाइएगा, पैगंबर इस्लाम ने हर मकाम पे फरमाया अली अली। मैं पेश करना चाह रहा हूँ सरवर कायनात की हदीस से साबित है, हर हर मकाम पे। आपने सुना ना कि जंगे खंदक के अंदर पैगंबर इस्लाम ने कहा जो भी, अगर पैगंबर ने ना कहा होता तो मैं मेंबर से कभी ना कहता। पैगंबर इस्लाम ने कहा जो भी इस कुत्ते की जबान को बंद करेगा, अमर इब्न अब्द वद ने जब निजा मारा था तो कहा कि जो भी कुत्ते की जबान को बंद करेगा तो मैं उसको, ये सरवर कायनात के अल्फाज है, कहा अगर पैगंबर इस्लाम ना कहते तो मैं कभी ना कहा, पहले कहा कि मैं कभी ना कहता, तवज्जो है कि मेरे साथ, जो भी इसकी जबान को बंद करेगा। भाई पैगंबर ने पूरी जिंदगी कभी गाली नहीं दी, यहाँ पे क्यों गाली नहीं है, पैगंबर असलियत बता रहे हैं, जो नबूवत हो इमामत का दुश्मन हो उसकी हकीकत क्या, तो इसकी जबान कौन इसकी जबान को बंद करेगा। जनाब अमीर ने कहा यार रसूल अल्लाह मैं आना लाओ, मैं इसके मुकाबले के लिए काफी, एक मरतबा का दो मरतबा तीसरी मरतबा का या अली मेरे साथ आई, अपनी अबा अबा जनाब अमीर को दी, खैमे में अबा कबा तब्दील की, नालन तब्दील की, बाहर आए अपना अमाद में जनाब अमीर को दिया और उनका अमामा खुद दिया, अपना अमामा जनाब अमीर को, या रसूल अल्लाह जहां अबा अबा तब्दील की थी वहीं पे अमामा भी तब्दील कर लेते, तो पैगंबर इस्लाम जवाब देंगे मेरे बाद अबा कबा का मामला नहीं रहेगा, झगड़ा अमामे पे होगा, सबके सामने अली को अमामा दे के बताओ। मेरे बाद मेरे इमामे पे इख्तलाफ होगा, इसलिए आज से इमामा अली को देके बता रहा मेरे इमामे का वारिस कौन। चलेंगे मेरे साथ, जनाबे सरवर कायनात ने मुतअद्दिद मकामात पे ऐलान करके बताया कि अली मेरा वारिस, मेरे वारिस अली। मैं यहाँ पे दावत ज़ुरैशी के चंद जुमले पेश करना चाह रहा हूँ, सुनना पसंद फरमाए। ऐदाने गिरामी जब जनाबे सरवर कायनात ने कहा चाचा जान मुझे खुदा की तरफ से हुक्म हुआ है कि मैं अकरबा को दावत दूं इस्लाम की, आप सबको दावत दे दीजिए, जो दावत इस्लाम में शरीक हो उसे अबू तालिब कहते हैं। क्या
पेश करना चाह रहा हूँ। जनाब अबू तालिब ने अहतमाम किया, सारे खानदान को दावत दी। जनाब अमीर के तमाम जुमले में देखते चले जाइएगा कि जिस तरह से आप फरमाते मेरी असमत क्या है, कहा कि मैंने उस वक्त साथ दिया है जब कोई साथ देने वाला नहीं था। तो फरमाया कि मेरे बाबा ने दावत दी, और जनाब अबू तालिब के कुछ मसाइब के भी जुमले कहे हैं, जनाब खदीजा के भी मसाइब के मैं यहाँ नहीं पेश कर रहा, कि भाई उन्होंने सरदारी देखी थी, गुरबत नहीं देखी थी। ये जब दावत ज़ुलशीरा के बाद फिर सख्तियाँ शुरू हुई और फिर शेब अबी तालिब में गए, तो जनाब अबी फरमाते हैं, अभी यहाँ रोक के कह रहा हूँ, कि इतने दो साल के अंदर, डेढ़ दो साल के अंदर मुसलसल फाकों की वजह से, कहा इतनी खाल बारीक हो गई थी कि अगर पत्ता भी खाते थे तो नजर आता था। जनाब अमीर ने फरमाया कि इतनी सख्तियाँ, कहा जनाब अबू तालिब और जनाब खदीजा ने फाको फाके और गुरबत नहीं देखी थी, सरदार थे वो, जनाब खदीजा मलिका तो अरब थी, का सरवर कायनात पे पाबंदी लगी थी, उनका बॉयकॉट हुआ था, लेकिन जनाब अबू तालिब जनाब खदीजा ने कहा हम आपके साथ रहेंगे। तो अब यहाँ रोके सुनेंगे, मेरे साथ चलेंगे। इससे बेहतर अंदाज से सलवात की ज़हमत फरमाएंगे। अबू तालिब ने सबको दावत दी, और जब एक मरतबा सब आए, तो आने के बाद अबू लहब ने कहा, अबू तालिब आपने तमाम कुरैश के लोगों को दावत दी है, खानदान के लोगों को दावत दी है, और एक भेड़ के आपने ज़बह करने के बाद, छोटे भेड़ के बच्चे को ज़बह करने के बाद दावत कर दी, हम में से एक एक आदमी पूरा पूरा बकरा खाने वाला है, पता नहीं तवज्जो है या नहीं। आपने एक भेड़ का बच्चा ज़बह करके सबको दावत दे दी है, ये क्या मामला है? कहा जितना खा सकते हो खाओ, ये खत्म नहीं होगा। कहा कैसे खत्म नहीं होगा? कहा मेरे भतीजे मोहम्मद का हाथ मस होगा। अभी बात पहुंच रही नहीं पहुंच रही, सुनना चाह रहे हैं? कहा मेरे भतीजे मोहम्मद का हाथ मस हो गया। कहा फिर क्या मामला है? कहा उसके हाथ में बरकत है, क्यों ना हो, है भी तो रहमत लिल आलमीन। तो कहा हाथ मस हो गया, सब के सब सारे खानदान ने खाया, जितना खा सकते थे उससे ज्यादा खाया, फिर भी देखा कि खाना बाकी है, पता नहीं तवज्जो है या नहीं। एक मरतबा जनाब सरवर कायनात अपने मकाम पे खड़े हुए, जनाब अमीर ने जो पूरा नहज बलागा में नक्शा खींचा, कहा कि एक मरतबा जनाब सरवर कायनात खड़े हुए, खुतबा देना चाहते थे, अबू लहब ने कहा कि चलो हमने खाना खा लिया, चलो ये मेरा भतीजा जादूगर है कि खाना खत्म नहीं हो रहा, बस ये कहा और सब के सब उठ के चले गए। जनाब अबू तालिब आए सरवर कायनात के पास, भतीजे क्या बात है, अफसरदा क्यों है? कहा चाचा जान मैंने बातचीत मुकम्मल नहीं की, अबू लहब ने बात ही नहीं करनी थी, कहा कि दोबारा दावत करते। आप जाइए सबको दोबारा दावत दे दीजिए। समझो जनाब अमीर अलैहिस्सलाम ने फौरन सबको दावत दी, दूसरे दिन फिर वही सब कुछ हुआ, कहा भतीजे क्या बात है, कहा चाचा जान दोबारा सब बगैर खाना खाए चले गए, तीसरे दिन फिर दावत, जैसे ही तीसरे दिन दावत हुई, जैसे ही अबू लहब उठा, जनाब अबू तालिब आगे बढ़े, अबू लहब के गिरेबान में हाथ डाला और उसे बिठा दिया। अब मौर्रखीन ये कहते हैं कि जनाब अबू तालिब उस वक्त बहुत बुजुर्ग, 80 बरस से ज्यादा है, दाढ़ी सफेद है, सर के बाल सफेद है, भवे सफेद है, बिल्कुल इस वक्त ज़ईफुल उम्र है, फिर भी अबू लहब के गिरेबान में हाथ डाला, उसे बिठा दिया। कब ताज्जुब है अबू तालिब में, इतनी ताकत कहां से आई कि बुढ़ापे के अंदर अबू लहब को फौरन एक हाथ से जमीन में बिठा दिया। मैं कहूंगा अरे तवज्जो से देखो, ये फातह खैबर के बाबा, अबू तालिब अलैहिस्सलाम ने फौरन हाथ डाला अबू लहब के गिरेबान में और उसको एक मर्तबा गजब से देखा, कहा कि बैठ जा, मेरे भतीजे ने बात मुकम्मल नहीं की। यहाँ पे गजब से देखा, वहां एक मर्तबा जनाब सरवर कायनात का रुख किया, मुस्कुरा के कहा कुम या सैयदी वकुल मा शिता, ऐ मेरे सरदार खड़े हो जाइए, जो कहना चाहते कह दीजिए।
जहां तक आप चलेंगे मैं चलता रहूंगा। जनाबे अबू तालिब ने जनाबे सरवर का हुक्म या सैयदी वकुल मशहद है मेरे हबीब है मेरे सरदार खड़े हो जाइए जो कहना चाहते हैं आप कह लीजिए। पैगंबर सलाम ने एक मरतबा ऐलान रिसालत किया कहीं जितने पुत्र रखे हैं सबके सब गलत हैं बस एक अल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह कुल ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ्लिहु। कहा आप कौन है? कहा मैं उसका रसूल हूं। जो मन में गए कहा मैं उसका भेजा हुआ रसूल हूं। कहा जो भी मेरे इस मिशन में मेरे इस मकसद में मेरा साथ देगा फहुआ अखी व वसीगी व वजीरी में बाद। मैंने कहा जनाबे सरवरे कायनात ने दावत दुलशीरा से ऐलान किया था। ये तबरी के अंदर जुमले मौजूद है कि सरवरे कायनात का जो भी मेरे इस मिशन में मेरा साथ देगा मेरा मददगार होगा फहुआ अखी वही मेरा भाई होगा वही मेरा वसी होगा वही मेरा वजीर होगा। सबने मौरखी ने लिखा है शिया सुन्नी मौरखी ने लिखा जनाबे अमीर अलैहिस्सलाम खड़े हो गए कहा या रसूल अल्लाह मैं भी कमसिन हूं मेरी टांगे देखने में कमजोर है लेकिन मैं आपसे वादा करके कहता हूं मैं पूरी जिंदगी आपका साथ दूंगा। अगर कोई सर आपके सामने उठा मैं वो सर फोड़ दूंगा जो हाथ आप पे पड़ेगा मैं वो हाथ तोड़ दूंगा। मेरा आपसे वादा मैं आपके मिशन में साथ दूंगा। तो एक मरतबा जनाबे सरवरे कायनात ने कहा हाजा अखी तबरी ने अपनी तफसीर में लिखा कि और कहा वह खलीफत ही मिम्बादी। सब ने ये पैगंबर इस्लाम के अल्फाज सुने अबू लहब ने जनाबे अबू तालिब से कहा अबू तालिब अब तक तो भतीजे की इताअत करते थे तवज्जो क्या अब तक तो भतीजे की इताअत करते थे ए अबू तालिब आज से बेटे की भी इताअत करो। नहीं मैं नहीं पहुंचा सका नहीं पहुंचा सका मतलब की तवज्जो अबू लहब ने कहा अबू तालिब अब तक भतीजे की इताअत करते थे अब बेटे की भी इताअत करो। ओ मुसलमानों तुम समझो ना समझो वो काफिर था फिर भी समझ गया था। मुसलमानों तुम समझो ना समझो वो काफिर था फिर भी समझ गया था आज फैसला हो गया। अबू तालिब अब तक आप अपने भतीजे की इताअत करते थे बेटे की भी इताअत कीजिए। मैं जुमला पेश मैं आगे बात पढ़ाना चाह रहा हूँ चलना चाह रहे हैं। एक मरतबा कहा अब तक आप अपने भतीजे की इताअत करते थे अब अपने बेटे की भी इताअत करो। यहाँ रोक के जुमला कह रहा हूँ मैं मुझे पूरे दावत दुलशीरा के बाद के हालात को पेश करना एक जुमला सुन लीजिएगा बड़ी जिम्मेदारी से पेश कर रहा हूँ कि जब जनाबे फातिमा बिन जैसद का मादर अमीर मोमिनीन का इंतकाल हुआ तो जनाबे अमीर आए सरवरे कायनात के पास सर पे अमामा नहीं था पाँव में नालैन नहीं थे कहा या रसूल अल्लाह मेरी वालदा का इंतकाल हो गया तो सरवर कायनात ने कहा या अली ये मत कहिए आपकी वालदा का कहिए या रसूल खुदा आपकी वालदा का उम्मी बादा उम्मी मेरी माँ के बाद वो मेरी माँ थी उन्होंने मुझे पाला था। अब शिया सुन्नी उलमा ने लिखा सरवर कायनात आए तो शिया जनाजा में खुद शरीक है जनाजा खुद पढ़ाया 70 तकबीरात पढ़ी सिर्फ दो हस्तियों की पैगंबर इस्लाम ने 70 तकबीरात पढ़ी है जनाबे हमजा सैयद शोहदा या जनाबे फातिमा बिनत असद। मैं पहुंचा नहीं पा रहा या आप बड़े परेशानों के सुन रहा कब शिया सुन्नी उलमा ने लिखा कि जनाबे सरवर कायनात आए जनाबे फातिमा बिनत असद के तशरीफ जनाजे में खुद जनाजा पढ़ाया हाथों से कब्र में उतारा और हाथ मस करके कहा कब्र खबरदार मेरी चची शिकायत ना करे मैं तुझसे रोजे कयामत हिसाब लूंगा। क्या एक मरतबा कब्र में उतारा कब्र को बंद करने के बाद सरहाने बैठे थे क्रिया कर रहे थे सहाबा का मजमा देख रहा पैगंबर सलाम इतनी मोहब्बत का इजहार कर रहा क्या सुनते रहे अचानक का इब्नों के आपका बेटा आपका बेटा। सबने कहा या रसूल अल्लाह सहाबा ने कहा या रसूल अल्लाह ये आप क्या कह रहे हैं अपनी चची से खबर में देख के कि आपका बेटा आपका बेटा। कहा फरिश्तों ने बड़े एहतराम से मेरी चची से सवाल किया मन रब्बुक आपका रब कौन है कहा कि मेरा अल्लाह रब्बी। कहा मन रसूलों की आपका रसूल कौन का मोहम्मद मन नबियों का मैं जवाब दिया मोहम्मद मेरा नबी। फरिश्तों ने सवाल किया मन इमामों की आपका इमाम कौन है तो कहा मेरी चची ने मुझे देखा मैंने कहा इब्नों के चची जान आप ही का बेटा रुक जा नारा नहीं आएगा अभी आप ही का चची जान आप ही का बेटा आपका इमाम है। ओ मुसलमानों जब अली के माँ बाप का उनकी विलायत के बगैर गुजारा नहीं है तो तेरे मेरे जैसे क्या कहना
की मुराद पाएगा। बच डरे बच नहीं सवा लाख डरा की विलायत के बगैर कैसे गुजारा, पता नहीं बात पहुंच रही है नहीं पहुंच रही। रोक के बात को पेश कर रहा हूँ कि जनाबे सरवरे कायनात जनाबे फातिमा बिनत असद तक से फरमा रहे इब्नों के आप ही का बेटा आपका इमाम। अदाने ग्रामी वापस आइए दावत, मुझे मौजू नहीं बोला, मैं पेश करना चाह रहा हूँ और बात आगे बढ़ाना चाह रहा हूँ, अगर सुनना चाहेंगे वक्त हो रहा है मेरा गुजर रहा है। जनाबे अमीर अलैहिस्सलाम ने एक मरतबा देखा जनाबे अबू तालिब ने रात में देखा कि सब के सब सुन के खाना खा के चले गए। अब सारे के सारे पहुंचे कहां पे, अबू सुफियान के पास। जितने भी मंसूबे बनाने वाले थे उतबा शेबा वलीद ये अबुल हफ्स के साथ अबू सुफियान अब बनू मैया का तो फौरन पहुंचेगा अबू सुफियान। अबू तालिब के भतीजे मोहम्मद ने ऐलान नबुवत कर दिया, वो कहते हैं बुत गलत है, कहा मेरे पास एक मंसूबा है, मैं मंसूबे को नाकाम कर दूंगा, नबुवत चलने नहीं दूंगा। कौन है अबू सुफियान? यजीद का दादा। हाँ भगवान तो घबरा के सुन रहे हैं। एक मतलब अबू सुफियान ने कहा मेरे पास मंसूबा है, क्या किया जाए? कहा सारे बच्चों को जमा करो, मैं बच्चों को समझाता हूँ। सारे बच्चे आ गए कुरैश के, कहा बच्चों कल जैसे मोहम्मद घर से बाहर निकले तबलीग के लिए तो तुम हाथों में पत्थर लेना, वो मजनून है वो दीवाने हैं उन्हें पत्थर मारना। सारे बच्चों ने समझ लिया, बच्चे पुराने जमाने में दीवानों को पत्थर मारते थे। तो जनाबे सरवरे कायनात घर से निकले, जैसे घर से निकले तो देखा छोटे छोटे बच्चे जमा है हाथों में पत्थर है, पत्थर मारते जाते हैं और नारे लगाते थे मजनून मजनून। जनाबे सरवरे कायनात जब घर शाम वापस आए, जनाबे अबू तालिब ने सवाल किया, कहा भतीजे ये क्या हालत बना रखी है? कहा चाचा जान अबू सुफियान ने कुरैश के बच्चों को सिखा के भेजा है, वो मुझे मजनून के नारे लगाते हैं और पत्थर मारते हैं। कहा भतीजे मेरे साथ चलिए। किसने कहा? जनाबे अबू तालिब ने। किसने कहा? रसूल खुदा। कहा भतीजे मेरे साथ चलिए, मैं भी देखता हूँ अबू सुफियान को। हाथ थामा जनाबे सरवरे कायनात का जनाबे अबू तालिब ने और साथ लेके चले। ओ मुसलमानों जिससे रिसालत बगैर चूनो चरा के, जिसके साथ रिसालत बगैर चूनो चरा के चल दे उसे अबू तालिब कहते हैं। बात पहुंच रही है ना? सरवर कायनात ने कोई सवाल नहीं किया, कहा जहां आप ले चले चचा दा, रिसालत जिसके साथ चल दे। कोई सवाल नहीं, कोई एतराज नहीं, का मेरे साथ चलिए। आए जनाबे अबू तालिब, एक मरतबा जनाबे सरवरे कायनात को साथ ले रखा, दरवाजे पे दस्तक दी, देखा सारे के सारे कुरैश के सरदार बैठे हैं। अबू सुफियान बाहर आया, कहा अबू सुफियान कुरैश के बच्चों ने, तुम्हारे बच्चों ने मेरे भतीजे को पत्थर मारे। तो अबू सुफियान ने पलट के कहा अबू तालिब बच्चों का मामला है, बच्चों में रहने दो। उसने बस एक जुमला कहा, कहा अबू तालिब बच्चों का मामला है, बच्चों में रहने दो। जनाबे अबू तालिब ने कहा सोच लो, एक बच्चा मेरे घर में भी है। पहुंच रहे नहीं पहुंच रहे? कहा सोच लो, एक बच्चा मेरे घर में भी है। भाई उन्हें अभी तक तारुफ नहीं था, उन्होंने सिर्फ गहवारे में देखा था। अश्दर के दो टुकड़े किए थे, बस वही देखा था उन्होंने। जब अश्दहा के दो टुकड़े कर दिए थे, बस उनके ध्यानों में वही था, अभी नहीं देखा था कि ये कौन है। तो कहा ठीक है, एक बच्चा है या पूरे कुरैश के सारे बच्चे? जनाबे अबू तालिब एक मरतबा घर, मैं अपने अंदाज से पेश कर रहा हूँ, घर आए और आने के बाद एक मरतबा आवाज दी का अली। जनाबे अमीन ने कहा फरमाइए बाबा दान। कहा कल जब मेरा भतीजा जाए तो आप साथ जाइएगा। कहा बाबा दान मेरा आपसे वादा, मैं साथ रहूंगा। कहा एक और वादा कीजिए, कोई पत्थर इन्हें ना लगे। कहा बाबा जान जो पत्थर आएगा मैं सीने पे लूंगा, कोई पत्थर इन तक नहीं पहुंचने दूंगा, तवज्जो है मेरे साथ। बाबा जान मेरा आपसे वादा, जैसे सुबह नमोदार हुई, बाप ने बेटे को देखा, बेटे ने बाबा को, बस आंखों ही आंखों में बात हो गई। तवज्जो है सरवरे कायनात घर से चले। भाई सारे मजमे की तवज्जो, मैं अपने अंदाज से पेश करना चाह रहा हूँ। सरवरे कायनात चले जनाबे अमीर पीछे पीछे। कुरान में है सूरह शम्स, व शम्स व दुहाहा, सूरत कसम उसकी तिन्नों की कसम, वल कमर इज़ा तलाहा, और चांद की कसम जो साथ साथ चले। यहां से इस्लाम का शम्स से ना कमर साथ साथ, अब शम्स से कमर साथ साथ थे। जनाबे अमीर पुश्ते रिसालत पे हैं, जनाबे रिसालत में आगे आए, किसी बच्चे ने एक मरतबा पत्थर उठाया,
बस पत्थर का उठाना था जनाब अमीर, फौरन सामने आए, पत्थर सीने पे लिया, जिस बच्चे ने हाथ मारा था एक मतलब हाथ पकड़ा, जब मोड़ा तो हाथ टूट चुका था। दूसरा बच्चा सामने आया, गिरेबान में हाथ डाला, दीवार पे फेंका, जब बच्चा गिरा तो सर फट चुका था। तवज्जो, अब एक मतलब तमाम कुरैश के बच्चे हाथ पांव सर टूटे हुए घर पहुंचे। मक्के के हर घर में बस एक ही बात हो रही थी, अली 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 अली। तमाम के तमाम कुरैश के जितने भी वालदैन थे बच्चों को लेके फौरन अबू सुफियान के पास पहुंचे। अबू सुफियान, अबू तालिब के बेटे अली ने हमारे बच्चों को मारा, अब समझ में आ रहा है ये इतने नफरत क्यों थी, कब से पिटते आ रहे हैं, बात पहुंच रहे हैं। तो अब एक मतलब सारे, मैं अपने अंदाज से कहूँ कि अपने टूटे हुए खिलौनों को लेके पहुंचे। कहा कि अबू सुफियान, ये अली, अबू तालिब के बेटे अली ने सब हमारे बच्चों को मारा, सब मेरे साथ चलो। कुरैश के सारे सरदार, सारे लोग अपने बच्चों को लेके जनाबे अबू तालिब के दर पे आए, दरवाजे पे दस्तक दी। जनाबे अबू तालिब ने दरवाजा खोला, कहा अबू सुफियान क्या बात है। कहा अबू तालिब, आपके बेटे अली ने हमारे बच्चों को मारा। आपने पलट के कहा, बच्चों का मामला पहुंच रही है, बच्चों का मामला है, बच्चों में रहने दो, मजमे की तवज्जो मेरे साथ रहे, बात मुकम्मल नहीं हुई है। तो एक मर्तबा जनाब अबू तालिब ने कहा कि अबू सुफियान, बच्चों का मामला है, बच्चों में रहने दो, तुम्हें तो कहा था। तो एक मर्तबा अबू सुफियान का, वापस चलो, अबू तालिब से बहस करने का फायदा नहीं है, मैं नया मनसूबा बनाता हूँ, तवज्जो हो। अब तक तो बच्चों को हमने कहा था कि भाई उनको सिखा दिया जाए, तीन रसूल खुदा के खिलाफ साजिश हो, तीन अल्फाज का जिम्मेदार हूँ आपकी सोच का, पता नहीं कहाँ चले जाते हैं आप। तो एक मर्तबा जनाबे, तो एक मर्तबा, कभी तीन तरह की साजिशें की, कुरान ने बताया तीन तरह की साजिश हुई रसूल खुदा के लिए। पहली जो है कहा कि मजनून है, दूसरा कहा जादूगर है, साहिब, और तीसरा कहा कि भाई ये शायर। उस जमाने में शायर यानी गैर संजीदा होते थे, शराबी होते थे, उनको को होश नहीं होता था। तो अब तीन तबकात है मुआशरे के, बच्चे, खवातीन और मर्द। पहले मरहले में कहा बच्चों को सिखा के भेजो मजनून है, दूसरे मरहले में खवातीन से कहा जादूगर है। उस जमाने खवातीन जादूगरों से बहुत डरती थी, तवज्जो हो। तो कहा भाई ये जादूगर है, सबने क्या किया, रास्ते में कांटे फेंकना शुरू किए, रास्ते में उजड़ी फेंकने लगी, कूड़ा फेंकने लगी, ताकि सरवर कायनात रुक जाए। अजलाने के नामे जो हक पे होता है वो अपना रूट नहीं बदलता। तवज्जो, ये जो आज पाकिस्तान में कह रहे हैं ना जुलूसों के रूट बदल लो, जो हक पे होता है वो रूट नहीं बदलता। पैगंबर सलाम उसी रास्ते पे चलते रहे। कहा खवातीन ने कहा कि भाई जितना भी हम कूड़ा फेंकते हैं ये रुकते नहीं है, फिर भी तबलीग करते रहते हैं। कहा कि ठीक है, मर्दों से कहा, कहा भाई ये शायर हैं, उन्होंने कहा कत्ल का मंसूबा बनाते हैं। अज़ीज़ाने गिरामी, अबू सुफियान की आपको सिफत समझ में आई, खसरत समझ में आई, तीन तरह की साजिश की अबू सुफियान ने। कहा बच्चों के दहन में डाला मजनून है, खवातीन के दहन में डाला जादूगर, मर्दों से कहा शायर है, गैर संजीदा है, बातों को ना सुनना। आज भी अबू सुफियान के मानने वाले तीन तरह की साजिशें कर रहे हैं असदारी के खिलाफ, नहीं है मजमा मेरे साथ। तीन तरह की साजिशें, बच्चों से कहते हैं मजलिसों में ना जाना, ये सिफा करके एक में डाल देंगे, खवातीन से कहा ना जाना, यहाँ पे खवातीन की भी हुर्मती होती है, मर्दों से कहा ना जाना, निकाह टूट जाते हैं। अब समझ में आया, ये नई चीजें नहीं है, ये अबू सुफियान का पुराना किरदार। तीन तरह की साजिशें उस जमाने में पाली गई, लेकिन जनाब अमीर ने तमाम का मुकाबला किया। सबसे बड़ी खुद रिसालत में आपका किरदार, जनाब खदीजा की दौलत, जनाब अबू तालिब की सरदारी, जनाब अमीर का साथ हर मकाम पे साथ रखा। कुन तो मैं रसूल, मैं पैगंबर सलाम के साथ हजबरगाह में मौला के जुमला जिसको मैं पेश करने के लिए सारी मैंने तभी बात कहा, मैं पैगंबर के साथ ऐसे रहा जैसे ऊंटनी का बच्चा माँ के साथ रहा, नहीं पहुंचा सका। हर तशबीह के अंदर कोई ना कोई हिकमत होती है। जब पैगंबर इस्लाम ने तशबीह दी ना जनाब अमीर को शेर से, वजह शबाहत क्या है, शुजात,
वजह शबाहत होती है, तशबीह दी है तो क्यों? का असदुल्लाह कहा यानी बहुत शुजा है, दलेर है, सुन रहे हैं, घबरा तो नहीं रहे हैं। जब भी तशबीह दी जाए उसमें वजह शबाहत होता, उसमें उस तशबीह के लिए कोई वजह शबाहत है। जब कहा ना असदुल्लाह यानी सबसे शुजा, अली सबसे ज्यादा शुजा। जब जनाब अमीर ने कहा कि मैं ऐसे रहा जैसे ऊंटनी का बच्चा माँ के साथ रहता है, वजह शबाहत क्या? देखिए बहुत से जानवरों के बच्चे माँ के साथ रहते हैं, घोड़े का बच्चा माँ के साथ रहता है, बकरी का बच्चा माँ के साथ, गाय का बच्चा माँ के साथ, लेकिन नहीं ऊंटनी के बच्चे की शबाहत क्यों दी है? तवज्जो से सुनिएगा, ऊंटनी के बच्चे की खसूसियत ये होती है माँ के कदम पे कदम रख के चलता है। बहुत से लोग पहुंच गए, ऊंटनी के बच्चे की खसूसियत ये होती है माँ के कदम पे कदम रख के चलता। दूसरे बच्चों के जानवर कैसे होते हैं? कभी बहुत पीछे रह जाते हैं, कभी तजावुज कर जाते हैं, मैं जुमला कह गया हूँ, कभी बहुत आगे निकल जाते, कभी दाएं निकल गए, कभी बाएं, लेकिन ऊंटनी का बच्चा साथ साथ रहता है। वो और थे जो पैगंबर इस्लाम को मशवरे देने की कोशिश करते थे, पता नहीं बात पहुंची कि नहीं पहुंची। जनाब अमीर फरमाते हैं कि मुझसे सीखना पैगंबर की सीरत क्या, मैं पैगंबर के साथ ऐसे रहा हूं जैसे ऊंटनी का बच्चा माँ के साथ रहता है। कभी मैंने पैगंबर को नहीं कहा कि इस तरह से कीजिए, अज़ीज़ाने गिरामी का तजावुज नहीं किया, कभी दूर नहीं रहा, साथ साथ रहा करता था। अज़ीज़ाने गिरामी जनाब सरवर कायनात की चंद, मैं अगर यहाँ पे बातों को पेश करना चाह रहा हूँ, अगर एक तस्बीह को सुनेंगे, अगर मैं तस्बीह को पेश करूँ जनाब सरवर कायनात की हयात से, कि सब उलमा ने लिखा है जब जनाब सरवर कायनात किसी भी मकाम पे सोते तो पूरा बदन ढांप के सोया करते थे, सियारा की चादर लेते पूरा बदन ढांप लेते, सर से लेके पांव तक पूरा बदन ढांप लेते थे, सियारा की चादर लेते थे। और आपने सुना भी है रातों के अंदर, ए काली कमली वाले तुझ पे लाखों सलाम, पैगंबर की काले रंग की चादर हो तो सुन्नत है, शिया काला कपड़ा पहने तो बिदत है। सबने लिखा है, शिया सुन्नी उलमा ने पैगंबर सियाह रंग की चादर ओढ़ के सोते थे और सारे सहाबा देख के बता देते थे ये सरवर कायनात सो रहे। कैसे पता चलता है कि सरवर कायनात है? का पूरे बदन से छन छन के नूर निकलता, पहुंच जाइएगा, पूरे बदन से छन छन के नूर निकलता है। पैगंबर बिल्कुल सीधे सोया करते थे, पूरे बदन से छन छन के नूर निकलता है, ये नूर बताता है, ये सरवर कायनात सो रहे, सहाबा देख के बताते सारे मजमे में ये सरवर कायनात, बदन से नूर छन छन के निकलता था, सहाबा देख के बताते थे ये सरवर कायनात। तो मुझे कह लेने दे, अगर पैगंबर को शबे हिजरत किसी को अपने बिस्तर पे सुलाना हो तो किसी ऐसे को तलाश करेंगे जिसके जिस्म से वैसा नूर निकलता। वसी को कैसा होना चाहिए? अब मैं यहाँ एक घंटा तो हो गया, लेकिन मैं अभी पेश करना चाहूँगा तमाम मराहिल, नहज बलागा पढ़ते चले जाइएगा, मौला इन मराहिल को पेश कर रहे हैं। और तीसरा जो बड़ा सख्त मरहला है और आज भी हमें दरपेश, वो नहरवान की जंग है। और नहरवान है खवारिज के खिलाफ। खवारिज को अगर सादा आसान में बताऊं, जो इमाम के खिलाफ खुरूज करे उसे कहते हैं खारिजी, या जमा उसकी खवारिज, खारिजी और खवारिज, सुन रहे हैं? उस जमाने में भी मौजूद थे, इस जमाने में भी मौजूद है दाइश, ये खवारिज है। खवारिज की जो मौला ने कहा कि भी देखो बहुत लंबी लंबी दाढ़ियां भी रखी हुई थी, कुरान भी पढ़ते थे, तहज्जुद भी पढ़ते थे, नमाज भी पढ़ते थे, और जुमला क्या कह रहे थे जनाब अमीर से, या अली अकफर था, या अली आप अलैहि अस्तगफिरुल्लाह अलैहि काफिर हो गए। आज अगर कोई कहे ना कि शियो तुम काफिर हो तो घबराने की जरूरत नहीं है। अगर मैं सब चुले में कहूंगा यहाँ पे तो वजह है मेरे साथ, अब ये चंद अफरा बिस्मिल्लाह कह रहे हैं, बाकी अफरा तो सारे खामोश हैं। फर्क मैं देख रहा हूँ, सबकी तवज्जो मेरी तरफ होती है, मुझे पूरा यकीन होता है मेरी बात पहुंच रही है। मैं सिर्फ ये अल्फाज इसलिए इस्तेमाल करता हूँ ताकि आप मेरे साथ कनेक्टेड रहें। हमारा जो है ये तरफा मेरा आदत नहीं है कि मैं अकेला बोलता रहूँ, मेरी आदत होती नहीं, मेरा सारा मन मेरे साथ सब चलता रहे। मौला की पहली जो जंग है वो जमल है,
दूसरी है सफीन और तीसरी अपने दौर खिलाफत के अंदर नहरवान, जंग नहरवान, नहरवान के मकाम पे। ये कौन लोग थे जो सफीन में साथ थे मौला के लश्कर के अंदर, लेकिन मौला को देखिए 400 या 500 कुरान नेजों पे बुलंद किए, किसने? मुआविया ने। अब ये खवारिज कौन है जो कह रहे थे यार सामने कुरान है, मौला ने कहा कुरान ले लो जंग जारी रखो। वो कह रहे थे नहीं यार सामने कुरान है, वो कुरान का वास्ता दे रहा है, हमें जंग नहीं करनी चाहिए। मौला ने कहा नहीं ये धोखा दे रहा है, अगर कुरान को मानता होता सामित, ये खामोश कुरान है, अनल कुरान अन नाथ है, मैं बोलता हूँ कुरान। सुनेंगे मेरे साथ? मौला ने कहा अगर ये कुरान को मानते होते तो मेरे मुकाबले में जंग पे क्यों आते? ये कुरान सामित है, मैं कुरान नातिक हूँ, धोखे में मत आना। आज भी अगर आप लोगों को कुरान दिखा के धोखा देने की कोशिश करें बातों में मत आइए। जब तक कोई अहले बैत को ना मानता हो, ये सिर्फ कुरान जबान पे है, दिल में नहीं उतरा उनके। ऐसा कुरान दिल में नहीं उतरा जहां पे अहले बैत ही ना हो। तो अब एक मरतबा वो 500 कुरान उन्होंने, वाबे ने कहा कि जितने भी अमर इब्न आस ने कहा कि जितने कुरान है सब जमा करो। और एक बहुत बड़ा कुरान था, वो दमिश्क से लाया गया था, वो एक नेजे पे नहीं आ सकता था, उसे कई नेजों पे बुलंद किया गया। और वो सब कहते थे ये कुरान आजम। आप समझ में आया मैदान करबला के अंदर ये जितने सर थे तो सबके सब कुरान थे, और सैयद शहदा कुरान आजम है, शहीद आजम है। तो अब एक मरतबा जैसे बाप ने कुरान नेजों पे बुलंद किया, बेटे ने अहले बैत के सरों को नेजों पे बुलंद किया। जब किरदार ऐसे रहे हो, सुनना चाहेंगे ना? तो अब एक मरतबा क्या हुआ कि कुरान नेजों पे बुलंद कर दिए गए, कुछ अफराद फौज में थे मौला की, और कहा कि यार ये सामने कुरान है, कूफे से साथ गए थे। अब हर आदमी ऐसा नहीं था कि जो कूफे से साथ जा रहा हो कि वो पूरी तरह से ईमान रखता। हर जमाने के अंदर ऐसे अफराद मौजूद होते कि जिनके ईमान दिलों में नहीं उतरा होता। तो उन्होंने कहा कि या अली आप रुक जाए। मौला ने कहा मुझे मत सुनाओ, मेरी सुनो। कुछ लोगों की एक मुसीबत है, वो उम्मत की इसलाह करते करते इमाम की इसलाह करने लगते हैं। पता नहीं मैं बात पहुंचा सकूं या कुछ लोग तो पहुंच गए सब, तुमने कहूंगा मैंने पहले कहा था उम्मत की सलाह करते करते इमाम की सलाह कर रहे हैं। माज़ल्लाह जाने ग्रामी उन्होंने एक मरतबा कहा कि याली रुक जाए। मौला ने कहा नहीं कुरान अपने हाथों पे लेते जाओ, रखते जाओ, मुकाबला करो। और कौन सबसे आगे थे मौला के हुक्म पे? हजरत मालिक अशरफ। कहा अगर मौला ने कहा है तो मैं जंग करूंगा। और वो बूढ़े थे, कमर पे पटका बांध के जंग करते हुए आगे बढ़ते चले गए। यहां तक कि एक मरतबा वो जहां पे मुआविया था वहां पे उसके खेमे के बाहर मौजूद थे, सारा लश्कर मुआविया के जंग फौज उसके देख रही है कि जनाबे मालिक अश्तर पहुंच गए, अकेले तन्हा पहुंच गए कहां? खेमे के बाहर मुआविया। अचानक एक आदमी उसने कहा कि मालिक अमीरुल मोमिनीन कहते हैं वापस आ जाओ। कहा मैं नहीं मान सकता क्योंकि मैं अमीरुल मोमिनीन के मिजाज को जानता हूं। सिर्फ इमाम शनास ना बने, इमाम की मारिफत हासिल ना है, इमामत के मिजाज को समझ। पता नहीं मैं बात पहुंचा पा रहा हूं। ये मालूम हो कि इमाम इसको क्या चाहे, और मौला यही चाहते थे, उनसे कह के भेजा था कि उसे गिरफ्तार करके लेके आओ। इतने में दूसरा आदमी पहुंचा, कहा मालिक जनाब अमीर कहते हैं वापस आ जाओ। कहा दो आदमी आ गए इसका मतलब है शायद? मौला ने कहा अमीर उल मोमिनीन से सिर्फ इतना अर्ज कर दो मेरी तरफ से कि मैं इस वक्त मुआविया के खेमे के बाहर हूं, उसे गिरफ्तार करके अभी मौला के कदमों में ला के फेंकूंगा। ये जुमला कहा मैं उसे गिरफ्तार करने वाला। मुआविया भी जानता है कि एक मरतबा वहां पे बहुत डर रहा था क्योंकि जानता था कि जनाब मालिक है। तीसरा आदमी पहुंचा, कहा कि मालिक अमीर उमिन कहते हैं फौरन वापस आओ। अब जनाब मालिक ने अपनी तलवार को घुटने पे मार के तोड़ा फेंक दिया। अब यकीन था कि मौला ने बुलाया। जैसे ही उन्होंने तलवार तोड़ी तो सारे दुश्मन उन्हें मारने लगे। वो समझ गया कि ये अब नहीं लड़ेगी क्योंकि मौला ने मना किया। देखिए इतना मुतीउ फरमाबरदार हो, अली रोकते तो फिर ये सवाल ना करे क्यों। तो किसी ने तीर मारा, किसी ने पत्थर मारा, वापस आए। जब आए तो जनाब अमीर से गले मिलके बुलंद आवाज से रोए। मौला ने भी एक मरतबा रोके कहा मालिक मेरे ही ये चंद अफराद जो कूफे से साथ चले थे आज बगावत कर गए। इतनी इतनी लंबी दाढ़ियां रखने के बावजूद नमाजें पढ़ते लेकिन उसके बावजूद भी इनके दिलों में ईमान नहीं उतरा। वो पूरा का पूरा जो लश्कर अलग हुआ वो थे खवारिज, और उन्होंने जनाब अमीर की माज़ल्लाह तकफीर तक की। कहा कि अली माज़ल्लाह आप काफिर हो गए। मौला ने जनाब मालिक अश्तर को सीने से लगाया, कहा कि मालिक इस वक्त आपके अलावा और मेरे बेटों के अलावा कोई मेरे साथ नहीं। मौला बहुत मजलूम है, बहुत मजलूम। सुनेंगे? घबरा तो नहीं।
घबरा तो नहीं रहे हैं। मैं देखिए पूरी खवारिज की हुवियत पेश कर रहा हूँ। उन्हीं खवारिज के अंदर एक है नाम अब्दुर्रहमान इब्ने मुलजिम। अब समझ में आया आपको खवारिज का मिजाज समझ में आ रहा है? एक मरतबा वो पूरा 10,000 का लश्कर अलग हो गया। मैं एक वाक्य पेश कर दूं और उसके बाद फिर खवारिज के साथ जनाब अमीर की जंग को पेश करना चाहूंगा मुख्तसर। इस वक्त गला बिल्कुल साथ नहीं दे रहा। सुनना चाहेंगे ना? समझ रहा। एक मरतबा खवारिज का पूरा दस्ता अलग हुआ, उनमें से 10 अफराद फिर वापस आए। कहा कि हम अली से एक सवाल करेंगे, एक ही सवाल। अगर अली बिन तालिब अलैहिस्सलाम ने, मैं कह रहा हूं कि अगर नया जवाब दिया हर दफा उसकी नई दलील दी तो फिर अली का साथ देंगे, नहीं तो फिर हम खवारिज से जाके मिल जाएंगे। अब क्या किया उन्होंने? उनका भी मस्जिद की दीवार के पीछे छुप जाना, ऐसा ना हो कि अली को पता चल जाए। हम मंसूबा बना के, हम ऐसे को इमाम ही नहीं मानते जो दीवार के पीछे बता ना सके कि कौन है। तवज्जो। एक और जुमला कह दूं, हम ऐसे को इमाम नहीं मानते जिसे चावलों के नीचे पता ना हो गोश्त है या नहीं। नाम ना कहलाइएगा खुदा रा, पहुंच जाइएगा बगैर नाम कहला। हम ऐसे को इमाम मानते हैं जो लश्कर को, फौज को पूरे पहाड़ के पीछे देख के बताया कितना लश्कर है। मैं भी पेश करूंगा आपकी खिदमत। एक मरतबा 10 अफराद छुपे और आने के बाद बुखारी के 10 अफराद पर आए, एक एक करके सामने आ रहे हैं। सुनना चाहेंगे? पहले जाके सवाल किया, या अली मल अफजल, अली इल्म बिल माल, या अली बताइए इल्म अफजल है या माल और दौलत अफजल है? मौलाना ने फरमाया इल्म। का दलील क्या है कि इल्म अफजल है? का क्योंकि माल तुम्हारी, तुम उसकी हिफाजत करते हो और इल्म तुम्हारी हिफाजत करता है। दूसरा सामने का, याली बताइए इल्म अफजल है या माल? आपने फरमाया इल्म। का दलील क्या? क्या क्योंकि माल खर्च करने से कम होता, इल्म खर्च करने से बढ़ता। समझो है या नहीं? तीसरा आदमी सामने का, याली बताइए इल्म अफजल है या माल? आपने फरमाया इल्म। का क्यों? का क्योंकि जिसका माल ज्यादा हो उसके दुश्मन ज्यादा होते हैं, जिसका इल्म ज्यादा हो उसके दोस्त ज्यादा होते हैं। चौथा सामने आका, याली बताइए इल्म अफजल है या माल? आपने फरमाया इल्म अफजल है। का क्यों? का क्योंकि जिसके पास माल ज्यादा हो उसकी रातों की नींदें हराम होती, जिसका इल्म ज्यादा हो वो सुकून से सोता है। पांचवा सामने का, याली बताइए इल्म अफजल है या माल? आपने फरमाया इल्म। का क्यों? का क्योंकि माल कारून की, फिरौन की, हामान की मीरास है, इल्म अंबिया की मीरास। छठा आदमी सामने का, याली बताइए इल्म अफजल है या माल? आपने फरमाया इल्म। का क्यों? का क्योंकि जिसके पास माल ज्यादा हो वो कहता है अना रब्बुकुम अलअला, ये फिरौन ने कहा, और जिसका इल्म ज्यादा वो कहता है इलाही मारफना का हक्का मारफत। मौला का अपना जुमला। 10 अफराद ने नए 10 सवाल किए, मौला ने हर दफा दलील दी, नई दलील दी। उन सब 10 के 10 अफराद ने कहा या अली मां बाप के साथ है। मौला ने कहा क्यों? कहा क्योंकि आपने एक ही सवाल की 10 नई दलीलें दी। आपने फरमाया तुम 10 पे कायल हो गए, तुम अगर यही सवाल कयामत तक पूछते रहते मैं नई दलीलें देता। नई दलील पेश करता रहता, मैं कयामत तक नई दलील पेश करता, तुम 10 ही पे कायल हो गए थे। जाने की रामी, अब समझ में आया कि जनाबे अमीर के कोई मुकाबले में आए, समझ लीजिए कि उसे या अकल नहीं है, जहालत है, या बोझ है, या कीना है। और एक और बात पेश कर दो, हसब नसब का पाक होना मानने के लिए शर्त है। बहुत से तो घबरा के सुन रहे हैं। एक जुमला यहां पे कह दूं, बहुत से अफराद इसको, मैं आज दिन में बहस हो रही थी तो सरवर कायनात की हदीस है, तो हदीस ये बहुत से अफराद उसको गलत मफहूम ले लेते हैं कि अगर यानी हसब मेंबर के अहतराम में वो पूरे अल्फाज में लेगा, यानी हलाल ज्यादा ना हो, ये नहीं है कि जो हलाल ज्यादा नहीं होगा बोझ रखेगा। ये नहीं फरमाया कि जो हलाल ज्यादा नहीं होगा वो बोझ रखेगा, नहीं कहा जो बोझ रखेगा वो हलाल ज्यादा नहीं होगा। पता नहीं बात पहुंची है, जमीन आसमान का फर्क है। पहुंच गई है, मैं आगे बढ़ जाऊं। अगर ये कहा होता ना कि जो भी हलाल ज्यादा नहीं होगा बोझ, यानी इसका मतलब है कि जो भी जिसका शजरा पाक नहीं होगा वो बोझ जरूर रखेगा, ये नहीं फरमाया। कह लेकिन जो बोझ रखेगा जरूर, कोई ना कोई खराबी है तभी बोझ रखेगा। बात पहुंच गई है, इसलिए ये ना कहे कि जो भी इसका हसब नसब पाक नहीं है वो बोझ नहीं, वो लाजमी नहीं है, लेकिन जो बोझ रखेगा उसके अंदर लाजमा कोई ना कोई खराब है। जाने ग्राम बड़ी बारीकी है, बहुत बारीकी है इस जुमले के अंदर, इस पे पहलू के अंदर। तो अब खवारिज ने एक मरतबा कहा कि लश्कर तैयार करो और हम जाएंगे। मौला ने नहजुल बलागा में बहुत से खुतबे कहे हैं उसके अंदर और खवारिज के खिलाफ, वो नारा लगाया उन्होंने जनाब अमीर के खिलाफ, इन हुक्म इल्ला लिल्लाह, हुक्म सिर्फ अल्लाह के लिए।
मौलाना ने कहा कलिमा तो हक यो बहल बात है, कलिमा हक बुलंद किया क्योंकि कुरान की आयत है, लेकिन मुराद इनकी बात है, कलिमा हक बुलंद करके मुराद बातें ले रहे हैं। क्या अल्लाह हुकूमत करने नहीं आएगा? हुकूमत हमेशा इंसान करेगा, इम्मा आदिल नो फासिक, चाहे आदिल हो चाहे फासिक हो, मुझ जैसे आदिल को नहीं मानोगे तो फिर फासिक की हुकूमत करेंगे। पता नहीं बात पहुंच रही है नहीं पहुंच रही। बड़े सख्त अल्फाज है जनाब अमीर के, कहा फसाक आते रहेंगे एक से बाद एक, फासिक आके हुकूमत करेगा जब तुम मुझे नहीं तस्लीम करोगे नहीं मानोगे। अब एक मरतबा खवारिज ने लश्कर तैयार किया 10,000 से ज्यादा का, जनाब अमीर अलैहिस्सलाम चले नहरवान के मकाम पे आए, और जब वहां पहुंचे तो सुबह फजर के बाद जुंदब मौला के एक सहाबी हैं, सुनना चाह रहे हैं चले थोड़ी देर के लिए आपको चले, वो कह रहे मैं घड़ी उतार दूंगा। अब सुन लीजिएगा मैं पेश कर रहा हूँ मुतारिक को, क्योंकि जब जनाबे अमीर अलैहिस्सलाम एक मरतबा जनाबे जुंदब साफ साथ हैं और पहुंचे सुबह फजर के बाद हैं, जुंदब रुक जाओ, एक मरतबा कहा कि मौला तन्हा ना जाइए, मैं आपका इसलिए साथ आ रहा हूँ कि आपके दुश्मन बहुत ज्यादा हैं। सुनिएगा कौन सुनिए, मैं इसलिए साथ आ रहा हूँ, फजर के बाद अकेले तन्हा जा रहे हैं, मैं इसलिए साथ आ रहा हूँ, आपके दुश्मन बहुत ज्यादा है, खवारिज बहुत ज्यादा है, तो मैं आपकी हिफाजत करूंगा। का जुंदब तुम्हें मेरी हिफाजत की जरूरत है, मुझे तुम्हारी हिफाजत की नहीं। तवज्जो, बगैर मुश्किल कुशाही को दूसरों की जरूरत हो तो मुश्किल कुशा कैसे हो। कहा कि जुंदब तुम्हें जरूरत है मेरी, कभी भी ये ना समझना इमाम किसी भी हालत में बेबस नहीं हो। जुमला मैं कह गया, बेकस हो सकता है, बेकस जिसका कोई ना हो, बेबस नहीं होता जिसका बस ना चले। मैं जुमला कह गया हूं, यहां से एक आदमी बाहर निकले 20 अफराद खड़े हो, उसका बस नहीं चला 20 अफराद थे। इमाम किसी हालत में बेबस नहीं होता, अगर बेबस हो तो इमाम कैसा। पता नहीं बात पहुंची क्या नहीं पहुंची। कहा जुंदब मुझे तुम्हारी हिफाजत की जरूरत नहीं, क्या तुम मोहब्बत में आए हो मैं कबूल करता हूं तुम्हारी मोहब्बत को, लेकिन हिफाजत की जरूरत नहीं है, तवज्जो हो मेरे साथ। तो जनाबे जुंदब से कहा कि रुक जाइए, गए वापस आए, इतने में जनाबे जुंदब खड़े हैं, कहा कि मौला ये कितनी कसीर तादाद में चूंटियां। तो मौला जब आप तशरीफ लेकर तो मैं देख रहा था जमीन पे यहाँ पे इस मैदान के अंदर चूंटियां कितनी कसीर तादाद में आया, मौला मुमकिन है कि कोई इन चूंटियों की तादाद जानता हो। क्या जुंदब तेरा मौला सिर्फ तादाद नहीं ये भी जानता है मैं नर कितने हैं माता। जुंदब तेरा मौला सिर्फ इतना नहीं जानता कि इनकी तादाद कितनी है, मैं ये भी जानता हूं इनके नर कितने हैं मादा कितने। इसे इमाम कहा जाता है। कहा कि जुंदब भी जो सामने पहाड़ देख रहे हो ना, इसके पहाड़ के पीछे से एक लश्कर आ रहा है, उसमें कितने हजार अफराद। कहा जुंदब ये सब मेरे हाथों मारे जाए, इनमें सिर्फ 7 अफराद फरार करके जाए। मैंने पहले कहा था हम ऐसे को इमाम मानते जो पहाड़ के पीछे देख के बताए लश्कर कितने हजार का, कितने हाथों मारे जाएंगे, कितने भाग जाएंगे। एक मरतबा जनाबे बस भी मेरा गला साथ नहीं दे रहा, एक मरतबा सारा वो खवारिज का लश्कर सामने आया, बहुत बहुत उसके अंदर ताकतवर लोग थे। एक मरतबा उन्होंने नारा लगाया जनाबे अमीर के खिलाफ, जनाबे अमीर ने कहा ये वो फितना है जिसे मैंने पहचाना और इसको सिर्फ मैं ही पहचान सकता था। पैगंबर ने तंजील कुरान पे जंग की है, मैंने तावील कुरान पे जंग। बहुत से लोग पहुंच रहे हैं, बहुत से बारीकियों को नहीं पहुंच रहे। मैं वो बारीकी अपनी पेश कर सकता। कब पैगंबर इस्लाम ने कहा था ना कि मैं वो हूं जो तंजील कुरान पे जंग कर रहा हूं, और तुम में से एक ऐसा है जो तावील कुरान पे जंग करेगा। तो सहाबा ने पूछा या रसूल अल्लाह वो कौन होगा, कहा वो मेरा भाई अली होगा। मैं तंजील कुरान पे जंग कर रहा हूं, अली तावील कुरान पे, तवज्जो। मैं तंजील कुरान पे जंग कर रहा हूँ, कुफार और मुशरिकीन के खिलाफ, अली तावील पे जंग करेंगे। कहा या रसूल खुदा तंजील पे होगा कुफार और मुशरिकीन, तावील पे कौन का मुनाफिकों का मुनाफिकीन के खिलाफ अली जंग करेंगे। कहा या अली क्या बात है, आपके मुकाबले में सामने कोई आता है, हमारे मेरे सिफीन के मैदान में कहा था कई मरतबा कोई आता है उसे भागने देते हैं, कई मरतबा फौरन मार देते। कहा मैं पेशानी देखता हूं, अगर उसकी सुर में एक भी मेरा मानने वाला मैं भागने देता हूं, लेकिन अगर एक भी मानने वाला ना हो मैं उसी वक्त उसे फिनार कर देता हूं। पेशानी से सुर को पढ़ता हूं, पास पहुंच रही हूं ना पहुंच रही।
कि मैं पेशानी देख के देख लेता हूँ कि इसकी नस्ल में एक भी अगर मेरा मानने वाला हो मैं सुभाग हरे जाने के नाम अली अली। मैं तंजील और तावील को नहीं पहुंचा सका, मैं एक जुमला पेश करने के बाद आगे बढ़ूंगा ताकि तावील कुरान समझा दूं। अगर सुनना चाहें जो अफराद नहीं पहुंचे वो पहुंच जाए कि तावील कुरान क्या, तंजील तो समझते नुज़ूल कुरान, तावील क्या। वला यअलमु तावीलहु इल्लल्लाह वर्रासिखून फिल इल्म, अल्लाह कहता है कुरान की तावील को कोई नहीं जानता सिवाय अल्लाह के और वो जो रासिखून फिल इल्म है, जो इल्म में उतरे हुए, इल्म उनमें नहीं, जो इल्म में उतरे हुए। मैं एक गिलास पानी पी सकता हूँ, दो, दस, उसके बाद मेरा लिमिट खत्म हो जाएगा, इससे ज्यादा लिमिट नहीं है। लेकिन अगर कहना कि पानी इनमें उतरा हुआ है तो कोई ना कोई लीटर के हिसाब से उसका, लेकिन अगर कहें कि मौलाना पानी में उतरे हुए हैं, अब मालूम नहीं है दरिया है कुआं है समंदर है, पानी है या नहीं। अल्लाह ने कहा कि इनमें इल्म, ये इल्म में उतरे, इल्म का जितनी भी वसत हो इन्हें उस पे। बात पहुंच रही है ना, इसकी तावील को कोई नहीं जानता, कुरान की तावील को कोई नहीं जानता सिवाय अल्लाह की और वो जो रासिखून फिल इल्म, जो इल्म में उतरे हुए। ऐदाने गिरामी हमारे बर्दा गुजरे मस्जिद मोहसिन अल हकीम, नाम सुन रखा होगा, जिंदगी में सिर्फ एक मरतबा हज पे गए थे 1968 में। तो शेख बादशाह फैसल था, उसने एक मरतबा, बहुत बड़ा मुफ्ती था सऊदियों का, नाम था अब्दुल्ला बिन बाज, नाबीना था, व्हील चेयर पे रहता था, टांगे भी चलती नहीं थी और दिमाग कहते हैं चलता था मैं वैसे बात कर रहा हूँ आंखों से देख नहीं पाता था टांगे, तो व्हील चेयर पे एक मरतबा, उसको मालूम नहीं था कौन कौन बुला रखा है, फैसल ने बुलाया सबको, बुलाया दिल्ली भी बिठा दिया। एक मरतबा कहा भी सबका तारुफ करवा दे कौन कौन है, तो फैसल ने कहा भी यहाँ पे शियों के बहुत बड़े आलिम दीन है और उनका नाम है सैयद मोहसिन अल हकीम। तो जैसे उसने सुना तो फजल का फौरन के लानतुल्लाह अलैह और लानतुल्लाह अलैह, इस पर भी लानत हो शियों पर भी। तो बादशाह ने फौरन कहा कि ठीक है कोई बात नहीं, आप बात को आगे बढ़ा देते हैं, कोई मसला। आगा मोहसिन अल हकीम ने कहा खबरदार बात नहीं आगे बढ़ेगी, ये पहले दलील देगा इसने बात क्या की है, पहले तो बात कहा कि भाई ये लानत करके बता रहा है ये भी कायल है, तुम कहते हो लानत नहीं है, ये लानत करके बता रहा है लानत है। क्योंकि शिया जो है वो तावील कुरान के कायल है, वो तहरीक के कायल है, तहरीक के कायल है लेकिन तावील के कायल है। दलील क्या है कुरान की तावील की, कि कुरान में तावील है, अल्लाह कह रहे सिर्फ अल्लाह जानते हैं, नहीं रासिखून फिल इल्म भी जानते हैं। आगा हकीम ने जवाब दिया, सिर्फ मोहसिन अल हकीम तब तवाई हकीम ने कहा नहीं अल्लाह जानता है और रासिखून फिल इल्म यानी अहले बैत, कहा कि नहीं कोई नहीं जानता सिवाय अल्लाह के। कहा अच्छा ठीक है तुझे अरबी आती है, मोहसिन अल हकीम भी अरब थे इराकी थे वो भी अरब था, उसने कहा क्या मसला, इन क्या मतलब कि मुझे अरबी आती, मैं हूं अरब। कहा नहीं मैं तुझसे अरबी में कुछ सवाल करना चाह रहा हूँ, अरबी आती है तुझे, कहा अरब हूँ, क्या कुरान जानता है, कहा हाफिज़े कुल्ले कुरान हूँ, अरबी जानता है, कहा अरबी जानता हूँ, अरब हूँ, मैं हूँ ही अरब, बहुत कोई जबान ही नहीं आती अरबी के अलावा। कहा कुरान जानता है, कहा हाफिज़े कुल्ले कुरान हूँ, पूरा कुरान हिफ्ज़ कर रखा। कहा अच्छा आयत पढ़ता हूँ तू जरा माना बता दे, मन काना फी हादही आमा व हुआ फिल आखिरत आमा व अदल्लु सबीला, जो दुनिया में नाबीना वो आखिरत में भी नाबीना रहेगा। मन काना फी हादही आमा, जो दुनिया में नाबीना वो हुआ फिल आखिरत आमा, वो आखिरत में भी अंधा ही रहेगा। व अदल्लु सबीला, और बहुत ही बुरी जगह पे उसका अंजाम करार पाएगा, यानी जहन्नम में जाएगा। तवज्जो हो, क्या बता इसकी तावील क्या, अब परेशान का कोई जवाब नहीं आ रहा। अगर कह ले कि नहीं इसी तरह से इसको लिया जाएगा तो फिर तू नाबीना है, अब बहुत परेशान। फैसल ने पूछा भाई आए तो वाकई परेशान कौन है, कब तू हमारा सबसे बड़ा मुफ्ती है जवाब दे, का जवाब मुझे खुद नहीं आ रहा। तो फैसल ने खुद पूछा कहा आप बताइए जवाब क्या, कहा हमारे इमाम ने बताया जो दुनिया में अली की विलायत का अंधा हो। नजर आए आखिरत में वो अंधा ही मशहूर होगा और बड़ी बुरी जगह पे उसकी बात कष्ट होगी। क्या इसे कहते हैं तावील,
फैसल ने कहा आज मैं भी तावील पे ईमान ले आया। तवज्जो हो मजमे की मेरे साथ। आरा हकीम ने जब पेश किया फैसला का मैं भी तावील पे, पैगंबर ने फरमाया था मैं तंजील पे जंग कर रहा हूँ, अली तावील। अब समझ में आया। मैं एक सवा घंटा बोल चुका हूँ, चलेंगे कुछ देर, मुझे लगता है आप थक गए। जनाबे अमीर ने कहा मैं तावील कुरान पे जंग करूंगा। एक मर्तबा जनाबे अमीर ने कहा कि तैयार हो जाओ, तुम मुकाबले पे आए हो, तुम्हें बताता हूँ कि आज अली कौन। जनाबे गिरामी चंद ही घंटों के अंदर देखा पूरा मैदान लाशों से भरा कि तमाम के तमाम अफराद को जनाबे अमीर अलैहिस्सलाम ने, कुछ अफराद भागने लगे का भागते हुए को मार दो, सात अफराद फरार किए, उनमें से एक अब्दुल रहमान इब्न मुल्जिम मलून था, कहा ये फरार का, कुछ ने कहा सिर्फ तीन अफराद ने फरार किया, वहां पे भी दोबारा तीन मुझे सब ऐसे नहीं कौन से तीन अफराद थे बाहर, हाल की चंद अफराद फरार करके भाग गए वहां से। जब चले गए जनाब अमीर ने कहा वापस चलो, कहा मैं वापस अब कूफे जाऊंगा, मैंने पूरी जंग को यहाँ पे सब छोड़ दिया क्योंकि मेरे सीने में दम नहीं है, जब मैं जंग पढ़ता हूँ तो मैंने पहले कहा कि मुझे जंग फिर मैं पूरे सीने से पढ़ता हूँ। जनाबे अमीर अलैहिस्सलाम वापस का कूफे चलो, का मेरे बेटों से कह दो कि मेरे साथ चले, सारे लश्कर से का वापस चलो। रास्ते में एक मर्तबा आए एक मकाम पे, का बेटा हसन मुश्तबा मेरा आराम का बहुत जी कर रहा। जनाबे सरवरे कायनात जब भी आराम करना चाहते थे तो जनाबे अमीर के जानों पे सर रखते थे, और जब भी जनाबे अमीर आराम करना चाहते थे इमाम हसन मुश्तबा फौरन कहते मेरे बेटा मेरा आराम का जी कर रहा, कितने दिन से मुसलसल जंगों में हूँ, आज आराम का जी कर रहा। जनाबे इमाम हसन मुश्तबा ने कहा फौरन खैमा नष्ट करो, मेरे बाबा थक गए, और फौरन अपने बाबा के सर पे हाथ रखे, बड़े ताजीम से इमाम हसन मुश्तबा बैठे। जनाबे अमीर कुछ देर आराम करते रहे फिर उठे, उठने के फौरन बाद एक मर्तबा अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रामी का देखा मौला के आंसू बह रहे, जब आंसू बहते देखे तो जनाबे अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास कहते हैं कभी हमने अमीर को इस तरह से रोते नहीं देखा कि बुलंद आवाज से रोए जनाबे अमीर। रो रो के एक मर्तबा कहने लगे मेरा बेटा हुसैन कहाँ है। तमाम के तमाम असहाब ने कहा मौला क्या बात है, कहा मेरे बेटे हुसैन को बुला दो। जैसे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए तो मौला ने रो रो के कहा का बेटा मैंने अभी ख्वाब देखा है कि इस मैदान में खून भरा है और आप खड़े हैं और बार बार मुझसे कहते हैं बाबा मेरी मदद के लिए। तो कहा बेटा ये मैदान में करबला है, जब बेटा वो वक्त आएगा आपकी शहादत का तो आप क्या कीजिएगा। मौला हुसैन ने कहा बाबा मैं सब्र करूँ, बाबा मुझे सब्र करने वालों में माए। बस भाई बेशक लाइट पर रहने दीजिएगा आज, जरा आप बेशक ना बुझाएं, मैं पेश करना चाह रहा हूँ तफसील से मसाला पढ़ना चाह रहा हूँ, जितना रहेगा तवज्जो है मेरे साथ है जनाब। हाँ जाइएगा जरा कुछ देर चलिएगा। जनाब अमीर अलैहिस्सलाम की अजमत क्या है, जनाब अमीर जब कूफे में आए तो एक मरतबा अपने बेटों से कहा मुझे मेरी बेटियाँ बहुत याद आ रही हैं, मुझे अपनी बेटियाँ बहुत याद आ रही हैं। इमाम हसन मुश्तबा ने कहा बाबा अगर आप कहें मैं जाके मदीने से बहनों को ले आऊं। कहा बेटा आप मेरी बेटियों को ले आइए, और फिर जुमला कहा अलैका बिललैल, लेकिन बेटा रात में सफर बेटा रात में सफर कीजिएगा, दिन में सफर ना कीजिएगा। बाबा जान जैसे आप कहें, बेटियों को बाप से बहुत मोहब्बत होती है लेकिन अगर बाप अली जैसा हो और बेटियां जनाबे ज़ैनब और कुलसूम जैसी हों तो फिर मोहब्बत और ज़्यादा बढ़ जाती है। इमाम हसन मुश्तबा मदीने पहुंचे, सारी बहनों से कहा का बाबा ने आपको सबको कूफे बुलाया है। सारी बेटियों ने कहा कि हम सब के सब जाना चाहते हैं, बाबा की ज़्यारत करना चाहते हैं। बस भई हमारियाँ जनाब अब्बास ननस की जनाब मोहम्मद हनफिया ने बड़ा अहतमाम किया पर्दे का, रात को लेके चले। रात जब जैसे कूफे पहुंचे ना तो दिन का वक्त था, कूफे से बाहर रुक गए क्योंकि बाबा का भी इजाजत चाहिए। फौरन आए इमाम हसन मुश्तबा, मौला खुतबा दे रहे थे मस्जिद कूफा में, खुतबा दे रहे थे। जैसे ही इमाम हसन मुश्तबा को देखा कि ये मदीने से वापस आ गए तो फौरन दोबारा रोके कहा अलैका बिललैल, बेटा रात में कूफे में आइएगा, अभी दिन में कूफे में वारिद ना होइएगा। मौला ने आवाज दिया है कूफे वालों आज रात कोई अपने घरों से बाहर ना निकले, आज नबी की नवासियां कूफे में आ रही, आज मेरी बेटियां कूफे में आ रही, खबरदार कोई अपने घरों से बाहर ना निकले। मौला खुद कूफे से बाहर गए और एक मर्तबा इमाम हसन मुश्तबा से कहा बेटा जैनब की ऊंटनी की मिहार मेरे हाथ में, कितनी अजमत है जनाब जैनब को बरा की, ऊंटनी की मिहार हाथ में ली, कहा मैं अपनी बेटियों को खुद कूफे में लेके जा रहा हूँ। मौला ने ऊंटनी की मिहार हाथ में ली बड़े अहतमाम से, बड़े एहतराम से, अगर देख सके तो मेरी तरफ देखिएगा। एक मर्तबा ऊंटनी की मिहार था, रात का वक्त है,
मौला खुद अपने बेटों के साथ अपनी बेटियों को लेके आ रहे हैं। जैसे ही कूफे में वारिद हुए तो आवाज दी, बेटी ज़ैनब जरा अम्मारी का पर्दा हटाइएगा। बीबी ने कहा जी बाबा जान फरमाइए। पर्दा हटाया, जैसे देखा कब जी बाबा जान फरमाइए, कहा बेटी देख लीजिए ये कूफे का पहला चौक। जैसे कहा ना ये कूफे का पहला चौक है, जनाबे ज़ैनब ने चौक को देखा, पर्दा गिरा दिया। जब पर्दा गिराया तो बीबी के आंसू बह रहे थे, कुछ ही आगे बढ़े थे मौला ने आवाज दी, बेटी ज़ैनब जरा पर्दा हटाइएगा। बीबी ने पर्दा हटाया, कहा बेटी देख लीजिए ये कूफे की पहली गली है। जनाबे ज़ैनब ने गली को देखा, फिर पर्दा गिरा दिया। कुछ आगे बढ़े थे जनाबे अमीर ने आवाज दे के कहा, कहा बेटी जरा पर्दा हटाइए। जनाबे ज़ैनब ने पर्दा हटाया, कहा जी बाबा जान फरमाइए, कहा बेटी ये कूफे का बाजार। अब जनाबे ज़ैनब से रहा ना गया, कहा बाबा ये चौक ये गलियां ये बाजार आप मोहम्मद हनफिया को बताइए, अब्बास को बताइए, बाबा मैं बाजारों में नहीं आऊंगा। जनाब अमीर ने आवाज देके कहा, कहा बेटी कल यही कूफा होगा, यही बाजार होगा, आपको शहजादी बना के नहीं लाया जाएगा, आपको कैदी बना के लाया जाएगा, ना मैं साथ होगा ना आपके भाई साथ होंगे। बस भाई मैं जुमले पेश कर रहा हूँ। वक्त गुजरता रहा, एक मरतबा जनाब अब्बास अलैहिस्सलाम आए जनाब सैयद शहदा के पास। मौला ने कहा अब्बास जाने से पहले, पानी लाने की इजाजत है जंग की नहीं, जाने से पहले जरा एक मरतबा ज़ैनब से अलविदा कर लो। एक मरतबा जनाब अब्बास उस खेमे के बाहर आके खड़े हुए, जहां जनाब ज़ैनब जी बाहर से कहा बीबी अलविदा, बीबी मैं जा रहा हूँ पानी लाने के लिए। जनाब ज़ैनब ने फौरन कहा अब्बास जाने से पहले जरा एक मरतबा खेमे में आ जाओ। जनाब ज़ैनब ने दोनों बाहें जनाब अब्बास के गले में डाली, 22 साल छोटे हैं जनाब अब्बास जनाब ज़ैनब से। बीबी ने आगोश में पाला, एक सवाल किया, कहा अब्बास मुझे बाबा ने जब मैं पहली दफा कूफे आई ना तो कहा था ज़ैनब आपको कैदी बना के लाया जाएगा। कहा अब्बास मुझे यकीन था मुझे कैदी बनाया जाएगा क्योंकि बाबा ने फरमाया था, लेकिन अब्बास मैं सोचा करती थी किसकी हिम्मत होगी मुझे कैदी बनाने, मेरा अब्बास जैसा भाई है। लेकिन अब्बास अभी जब आपने कहा ना बीबी अलविदा, मुझे यकीन हो गया वो वक्त बड़ा करीब है जब मुझे कैदी बनाया जाएगा। जनाब अब्बास के आंसू बहने लगे, बर्दाश्त नहीं कर सके, बहुत रोए, चले गए। बस भाई मैंने तमाम किया। एक मरतबा 11 मुहर्रम को बीबी को कैदी बनाया गया, सारी बीबियां एक मरतबा कूफे लाई गई। एक अगर देख सके तो देखिएगा, हाथों में फूल नहीं थे, हाथों में पत्थर थे। अली की बेटियों का इस्तकबाल हो रहा था, चारों तरफ से पत्थर आ रहे थे, लोग बागियों के नारे लगा रहे थे। अचानक आवाज आई, अस्सलाम अलैका या अबा अब्दुल्लाह हुसैन। एक मर्तबा जनाब ज़ैनब ने इमाम सज्जाद से पूछा, बेटा सज्जाद इस गुर्बत के आलम में किसने मेरे भाई को सलाम किया है जब सब पत्थर मार रहे हैं। एक मर्तबा जनाबे सैयद सज्जादे का फूफी अम्मा जरा कूफे के दरवाजे पे देखे, एक सर लटका हुआ है, बस लटका हुआ सर देखा, सारी बीबियां गुजर गए, एक बीबी रुक गई, उस बीबी का नाम रुकैया बताया जाता है। जनाबे रुकैया ने सर को देखा, एक सवाल किया, मुस्लिम जो आप पे बीती मुझे मालूम हो गया, जो मुझ पे गुजरी वो आपको मालूम है, मुस्लिम बस मुझे इतना बता दे मेरे दो यतीम बच्चे कहाँ हैं, मेरे दो यतीम बच्चे कहाँ हैं। बस अजीब और गरीब कैफियत है, जनाबे मुस्लिम ने अखीर से सवाल कर रही है, न जाने शहदा की क्या कैफियत होगी। बीबियां कूफे में वारिद हुई, आखिरी जुमले पेश कर रहा हूँ, 4 से 5 मिनट की जहमत दूंगा, मेरा वादा है आंख में आंसू जरूर आएंगे, जरा चलिएगा। कहाँ पे एक मरतबा कूफे में वारिद हुई, चारों तरफ से लोग देख रहे हैं, तमाशा देख रहे हैं, शहदा के सर नेजों पे बुलंद है, एक सर कुरान की तिलावत कर रहा है। एक बच्चा आया दौड़ता हुआ, वो सरों को देख रहा, अचानक एक सर को देखा, वो जो सर जिस नेजे पे सवार था उस आदमी से सवाल किया, क्या कुछ देर के लिए ये सर मुझे दे दे। का क्या करोगे इस सर का, ये मेरे बाबा का सर है, मैं अपने बाबा के सर को घर ले जाऊंगा, अपने बाबा के चेहरे को धोऊंगा। जानते किसका सर था, जनाबे हबीब का सर था। एक मर्तबा सर ने कलाम किया, का बेटा जरा जा जाके घर माँ से कह दे 9 चादरें दे दे।
एक मरतबा जब सर ने कलाम किया ना चादरें दे दे, उलमा कहते हैं कि इस मकाम पे बेटे ने कहा बाबा आपको चादरें क्यों चाहिए आप मर्द हैं, कहा बेटा अली की बेटियां इस मजमाए आम में मौजूद है। दरबार में लाया गया, देखना चाहते हैं मैं आखिरी जुमले पेश कर रहा हूँ, बस भी आखिरी जुमले सुन लीजिए। दरबार में लाया गया, मैंने कहा मस्जिद कूफा तब तक दरबार है जब अहले बैत की तौहीन होती ना। उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद मलऊन तख्त पे था, जब बीवियों को ला के बिठाया गया, मौला सज्जाद को जमीन पे बिठाया गया, एक मर्तबा जब वो कलाम कर रहा था उसने कहा कि खुदा ने मार दिया आपके भाई को, बीबी ने एक मर्तबा कहा खुदा लानत करे मेरे भाई के कातिल पे। उसने कहा लानत क्यों कर रहे, बीबी ने कहा तुझे क्या तकलीफ है, मैं अपने भाई के कातिल पे लानत कर रही हूँ। कहने रोक दिया जाए, अचानक जनाब ज़ैनब कुबरा खड़ी होकर कहा ऐ लोगो सुनो मैं अली की बेटी हूँ। बीबी ने एक मर्तबा खुतबा दिया, कहा ऐ लोगो मैं मोहम्मद मुस्तफ़ा के नवासे हूँ। बीबी ने खुतबा देना शुरू किया, एक वहां नाबीना सहाबी थे अमीरुल मोमिनीन के नाम था अब्दुल्लाह मकफूफ, उन्होंने आवाज़ देकर कहा ये कौन है जो अली के लहजे में खुतबा दे रहा है, अली की शहादत को 20 बरस से ज्यादा हो चुके, ये कौन अली के लहजे में खुतबा दे रहा है। एक मर्तबा किसी ने कहा ये अली के लहजे में अली की बेटी बोल रही है, वो जनाब अब्दुल्लाह मकफूफ खड़े होकर कहा है उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद तू नहीं जानता ये अली की बेटी, तू इन्हें दरबार में ले आया, तू नहीं जानता कि जनाब अमीर को कितनी मोहब्बत थी बेटियों से। एक मर्तबा उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद ने कहा अब्दुल्लाह मकफूफ को मार दो, जल्ले जाके कत्ल कर दो, बहुत शुजा थे नाबीना हो गए थे, एक तीर लगा जबल में एक सिफीन में ना, घर आए बेटा नहीं चाहे, बेटी से कहा बेटी जरा बताती रहना जब ये हमला करे मैं मुकाबला करूंगा तलवार खींचे। बेटी ने कहा बाबा बात क्या है, कहा अली की बेटियां दरबार में आ गई। जनाब अब्दुल्लाह मकफूफ ने तलवार खींची, कहा अली की बेटियों को दरबार में ले आए हैं, मैं चाहे नाबीना हो लेकिन मुझमें गैरत बातें हैं। तलवार खींची, एक एक जालिम से मुकाबला करते रहे मारते रहे। बेटी ने कहा बाबा आज पहली मर्तबा मेरा जी करता मैं आपका बेटा होती मैं मुकाबला करती हूँ। कर नहीं बेटी अगर हो सके अपने चादर ज़ैनब का दे दे। बेटी अपने चादर जनाबे ज़ैनब कुबरा को दे दे, तुझे एहसास नहीं है बेटी, तू जानती नहीं ये अली की बेटियां हैं, मेरी बेटी इनकी माँ का जनाजा रात में उठा था। बस भी अजीब और गरीब कैफियत है, बड़ा एहतमाम किया। जनाब अब्दुल्लाह मकफूफ ने मुकाबला किया, कुछ देर मुकाबला करते रहे, फिर शहीद कर दिया गया। मौला सज्जाद अलैहिस्सलाम ने कहा कूफे वालों तुम्हें नहीं मालूम हम कौन हैं। मैं आखिरी जुमले को पेश करना चाहता हूँ, उसके बाद मैं चंद दुआ में सख्त मसाइल पढ़ने वाला, मुझे माफ कीजिएगा। सादात गैर सादात कोई भी आज रोने में बुख ना करे, सादात तो अपने अजदाद को याद करके गिरिया करेंगे, लेकिन कोई भी अहले बैत के मसाइल सुने चाहे मानता हो ना मानता हो उसका दिल जरूर रोएगा कौन है आले मोहम्मद। जब एक मरतबा सब देख रहे थे ना ये कोई बीबियाँ हैं, तो कोई सवाल कर रहा था कौन बीबियाँ हैं कौन से अली की बेटी है, कहा तुम्हें नहीं मालूम वो जो कूफे में हुकूमत करते थे, कहा ऐसा भी वक्त आना था अली की बेटियां कैदी बन के आ, कहा ये वही बीबियां हैं जिनके बाबा पर्दे का अहतमाम करते थे। जनाबे उम्मे कुलसूम खड़ी हो गई, कहा बाबा 19वीं रमजान को आप मेरे मेहमान थे, बाबा आज मैं आपकी मेहमान हूं। अला लानतुल्लाह अलल कौम अज़-ज़ालिमीन वसयअलमु अल्लज़ीना ज़लमू अय्युमुन क़लबी यनक़लब। मैंने सारे मसाइल छोड़ हाथों को बदल कीजिएगा कोई ना उठे। जब जनाब मुस्लिम इब्ने अकील की शहादत की खबर आई थी तो जनाब सैयदुश्शुहदा ने जनाब अब्बास से कहा अब्बास आज यहाँ खैमे नस्ब कर दो, आज हम यहीं रुकेंगे। हाथों को बुलंद करके देखिएगा, हाजात तलब कर लीजिएगा। जनाब सैयदुश्शुहदा ने कहा अब्बास खैमे नस्ब कर दो। एक मरतबा कहा अब्बास जरा मेरी बहनों को बुला दो। जनाब ज़ैनब कुबरा को बुलाया जनाब अब्बास ने, आई जनाब ज़ैनब कुबरा, देखा जनाब सैयदुश्शुहदा बहुत गमगीन है, कहा भैया क्या बात है, कहा कूफे से बहुत बुरी खबर आई है। जनाब ज़ैनब कुबरा समझ गई कि जनाब मुस्लिम की शहादत हो गई हो। जनाब सैयदुश्शुहदा ने कहा बहन जरा रुकैया को मेरी बहन को बुला। जनाब ज़ैनब उस खेमे में आई जहाँ जनाब रुकैया थी, कहा रुकैया भैया ने बुलाया। जनाब रुकैया जौजाएं जनाब मुस्लिम की, उनकी बेटी का नाम है आतिक। बेटी से कहा बेटी मामू ने बुलाया मेरे साथ चलो। जैसे ही जनाब सैयदुश्शुहदा ने बहन को आता देखा मसनद से खड़े हो गए,
بری خبر بڑی مشکلوں سے دی جاتی ہے. سید الشہداء نے نہیں کہا جناب مسلم شہید ہو گئے. ہاتھوں کو بلند کر کے بیٹر دیکھیے گا, ایک مرتبہ جناب مسلم کی یتیمہ کے سر پہ ہاتھ رکھا. جب سر پہ ہاتھ رکھا نا جناب آتے کا, ہاشمی بچی تھی فوراً سمجھ گئے. ایک مرتبہ کہا محمود جان میرے بابا خیریت سے, آپ نے میرے سر پہ ایسے ہاتھ رکھا جیسے یتیموں کے سر پہ ہاتھ رکھا. جناب سید الشہداء نے کہا بیٹی اپنے آپ کو یتیم نہ سمجھنا, ابھی مامو زندہ. ایک مرتبہ جناب سید الشہداء نے کہا جناب زینب سے, بہن ذرا میری صندوقچی لا دیجیے. جب بی بی صندوقچی لے کے آئی نا, دیکھیے گا میری طرف, مولا نے اس میں سے دو بالیاں نکالی اپنے ہاتھوں سے جناب آتے کا کے کانوں میں بالیاں پہنا. کیوں بچی یتیم ہو گئی نا, تو مولا نے ہاتھوں سے اپنے جناب آتے کا کے کانوں میں بالیاں پہنائی. جب بالیاں پہنائی نا تو وہاں قریب میں ایک 3.5 برس کی بچی ہے کھڑی دیکھ رہی تھی. وہ دیکھ رہی تھی کہ اگر کوئی بچی یتیم ہو جائے اس بچی کے سر پہ شفقت کا ہاتھ رکھا جاتا, اسے نئی بالیاں پہنائی جاتا. جب شام غریبہ آئی وہ بچی انتظار میں تھی کہ آج میں یتیم ہو گئی ہوں, میرے سر پہ کوئی شفقت کا ہاتھ رکھے گا, مجھے کوئی نئی بالیاں پہنائے گا. بی بی انتظار میں تھی کہ میرے بابا کا یہ کردار تھا, یتیم بچیوں کے سر پہ ہاتھ رکھتے نئی بالیاں پہناتے. اتنے میں شمر آ گیا. جب شمر نے بی بی کے سر پہ ہاتھ رکھا, بی بی کا بالوں کو چھڑانا مشکل ہو گیا. جب اس نے کانوں سے بالیاں اتاری, بی بی نے رو کے آواز دی, چچا ابا. اس یتیمہ کا آپ کے بھی گھر میں چھوٹی بچیاں تو ہو. ایک سوال کروں آپ سے, میں جانتا ہوں بیویاں بھی ساتھ آئیں, مستورات موجود ہیں نا. آپ میں سے کسی مرد کو پتا چلے کہ کوئی بیوی رو رو کے بے ہوش ہو گئی, آپ پوچھیں گے نا کہیں آپ کی کوئی بیٹی تو نہیں بے ہوش ہو گئی. اور اگر کسی کو پتا چلے بیٹی بے ہوش ہو گئی ہے تو فوراً کہے گا کسی نے پانی پلایا یا نہیں. سوال تو کریں گے نا, پانی تو نہیں پلایا کسی نے یا پلا دیا. اور اگر کوئی 3.5 برس کی بچی بے ہوش ہو جائے, پروردگارا شام غریبہ میں کتنا مسائل ہے. ایک 3.5 برس کی بیوی اتنے مسائل آئے کہ بے ہوش ہو گئے. پروردگارا تجھے واسطہ اس بیوی کی عظمتوں کا. اس اشرے کے آخر میں آخری مجلس میں بی بی کی پوری شہادت کو پیش کروں گا, مسائل کو پڑھوں گا. آئیں بے ہاتھوں کا بلند کیجیے گا, ہاتھوں کا بلند کر کے مل کے دعا کریں. پروردگار تجھے واسطہ اس بی بی کا جس کے پاؤں میں کانٹے لگے تھے. کسی نے مولا سجاد سے پوچھا, مولا کون سی باتیں آپ کو اتنا رلاتی ہیں؟ کہا میری بہن کے سوال مجھے بہت رلاتے تھے. پروردگارا کیا کیا سوال کیے اس نے؟ میری بہن نے کئی مرتبہ سوالات کیے, بھیا پاؤں پھیلا کے آپ کبھی نہیں بیٹھتے, پاؤں پھیلا کے کیوں بیٹھے؟ کہا بہن میرے نالین ٹوٹ گئے, نالین ٹوٹنے سے میرے پاؤں میں کانٹے لگے. کہا میری بہن نے ایک ایک میرے پاؤں سے کانٹا چنا. کہا مولا اس میں رونے کی بات کیا؟ رونے کی بات یہ ہے کہ میری بہن کے پاؤں میں بھی کانٹے لگے, لیکن میری بہن کے پاؤں سے کوئی کانٹے نکالنے والا نہیں, کیونکہ میرے ہاتھ میرے توپ میں بندھے ہوئے ہیں. پروردگارا کتنے مظالم ہیں اس سن میں, اتنا ظلم, اتنی کم سنی کے اندر اتنا بڑا ظلم. پروردگارا واسطہ سید الشہداء کی عظمتوں کا ہم سب کو امام زمانہ کا ظہور دیکھنا نصیب ہے. دشمنان اہل بیت کو نیست و نابود فرما, داعش کو غارت فرما, مؤمنین کی حفاظت فرما. میں دیکھ رہا ہوں ابھی تک آنکھوں میں آنسو ہیں. صرف ایک سوال کروں گا آپ سے, آپ نے مصائب سنے ہیں نا, آپ نے دیکھا تو کچھ نہیں, آپ نے صرف مصائب سنے, آپ ایسے رو رہے ہیں. مولا سجاد نے آنکھوں سے سب کچھ دیکھا. پروردگارا واسطہ اس امام کا جو پوری زندگی روتے رہے.
پروردگار ہمیں سب کو زندگی میں امام حسین کی بار بار زیارت نصیب فرما، آخرت میں ان کی شفاعت نصیب فرما، دشمنان اہل بیت کو نیست و نابود فرما، مؤمنین کی حفاظت فرما، جتنے مؤمن و مؤمنات یہاں موجود ہیں کسی کی کسی دعا کو رد نہ فرما، پروردگار سب کی دعائیں مستجاب فرما، جو بے اولاد ہیں انہیں اولاد عنایت فرما، مقروضوں کے قرضے ادا فرما، پریشان حالوں کی پریشانیاں دور فرما، مریضوں کو شفا کاملہ عاجلہ عنایت فرما، پروردگارا آپ لوگ اگر تھک نہ گئے آخری واسطہ پیش کروں گا مجھے معاف کر دیجیے گا اگر آپ تھک گئے ہوں، پروردگارا واسطہ شام کے اس لہجے کا، جب شام میں حلب کے مقام پہ کسی عیسائی خاتون نے، ایک کرسچن خاتون نے، بوڑھی خاتون تھی، جناب علی اکبر کے سر کو دیکھتی جا رہی تھی، جب جناب لیلہ نے دیکھا نا یہ دیکھ ہی جا رہی ہے سر کو، جناب علی اکبر کے تو سوال کیا کہ کیا بات ہے کیوں دیکھ رہی ہو، کون سمجھائے جناب لیلہ کو بیٹے کو اب نظر نہیں لگے گی، اب تو بیٹا شہید ہو گیا، لیکن ماں کا دل چاہ تڑپ کے کہا کیا بات ہے کیوں دیکھ رہی ہو، اس بوڑھی عیسائی خاتون نے کہا کہ بی بی کوئی بات نہیں ہے، میں تو اپنے خدا سے دعا مانگ رہی تھی کہ اس جوان کے مرنے سے پہلے اس کی ماں مر گئی، جناب لیلہ نے تڑپ کے کہا نہیں ماں زندہ، پروردگارا کیسی کیسی آزمائشیں ماں پہ، پروردگارا جناب لیلہ کی عظمتوں کا واسطہ، ان کے علی اکبر کا واسطہ، ہماری گنہگار آنکھوں کو امام زمانہ کی زیارت نصیب فرما، پروردگارا مولا کا ظہور دیکھنا نصیب فرما، جنت البقیع جنت معلیٰ دوبارہ تعمیر ہوتا دیکھنا نصیب فرما، پروردگارا آج جنت البقیع میں امام جب جائیں گے تو دیکھیں گے تو صحیح نا کہ وہاں پہ ٹوٹی ہوئی قبریں ہیں، دنیا میں ہر جگہ چراغ جل رہے ہیں نہیں ہے تو جنت البقیع میں چراغ جلانے کی اجازت نہیں ہے، پروردگار ہمارے مقامات مقدسہ کی حفاظت فرمائے، اس امام باقی کو ترقی عنایت فرمائے، خدمت کرنے والوں کی توفیقات میں اضافہ فرمائے، ہم سب کی عاقبت پر خیر فرمائے، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم بحق محمد وآله الطيبين الطاهرين المقصومين۔